بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال الله تبارك وتعالى ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن وقال الله تبارك وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر میرے بزرگوں دوستو عزیزوں اور بھائیوں اللہ جل جلالہ اما نوالو نے انسان کو بنایا بعد میں اور انسان کے لیے سامان بنایا پہلے جتنے دنیا میں انسان آئے ہیں یہ آدم علیہ السلام کے ذریعے آئے اور خود آدم علیہ السلام جمعے کے دن عصر کے وقت بوقت شام آئے آدم علیہ السلام بالکل آخری دن تھا ہفتے سے جو اگر ہفتے کو سنیچر اتوار پیر منگل بدھ جمعہ آخری ساتویں دن کا آخری اور اس میں بھی آخری گھڑی اور وہ بھی عصر و مغرب کے درمیان کی آدم علیہ السلام خدا نے اس میں پیدا کیا سب سے آخری تو انسان بننا شروع ہوا آخر گھڑی میں آخر دن میں اور اس سے پہلے اس کے لیے بچھونا کھٹولا پھل پھول خوشبو دوا غذا سایہ پانی مٹی مچھلی سب اللہ نے پہلے بھیجا سب کیا سب پہلے بھیجا اللہ جل جلالہ نے ساری چیزیں پہلے پیدا فرما دی اور انسان کے اوپر پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر یہ ساری چیزیں بیکار پڑی رہتی اور ان کو کوئی ہاتھ نہ لگاتا اگر اللہ تعالیٰ احساس خواہش چاہت طلب ذوق شوق اشتیاق یہ نہ انسان میں پیدا فرماتا کہ ساری چیزیں پڑی رہتی مچھلی کا کوئی شکار نہ کرتا چڑیوں کو کوئی ہوا میں نہ مارتا غلے سے نفع نہ اٹھاتا خوشبو دنیا میں کوئی نہ سونگتا اور کوئی کام نہ کرتا کیوں اگر خواہش نہ ہو ان کی خواہش نہ رکھ دی جاتی ان کا تقاضا نہ رکھ دیا جاتا ان کی طلب نہ رکھی جاتی انسان میں تو سب چیزیں بیکار پڑی اور اللہ نے کوئی چیز بیکار بنائی نہیں لہذا انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے خوب مادہ رکھ دیا ہر ایک کی خواہش کا ہر ایک کی تقاضے طلب اور ابھی اللہ تعالیٰ اور چیزیں جو پیدا فرمائے ہوئے اور وہ ریکاز کی اور معدن کی شان میں ہیں کانیں بنی ہوئی ہیں آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ پانیوں کی کانوں سے اب پہاڑوں کی کانوں سے اور کوئلے کی کانوں سے عجیب عجیب پیدا اور دکھلا رہا اور ان کی طلب انسان پیدا ہوتی جا رہی جو چیزیں تک ظاہر نہیں ہوئی وہ اللہ تعالیٰ وہ بھی ظاہر فرما رہا وہ دیکھیے کتنی چیزیں تھیں یہی پٹرول یہی موبائل آئل یہی مٹی کا تیل کبھی انبیاء علیہ السلام کے زمانے میں نہیں سنا گیا تھا خود عرب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں نہیں تھا لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا فرمایا تو تمام انسانوں کی ضرورتیں اور تمام انسانوں کی خواہشیں اس میں لے پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو ان تمام چیزوں سے بڑا بنایا کیونکہ یہ چیزیں تو استعمال ہوتی ہیں اور انسان ان کو استعمال کرتا ہے
ये चीजें बनती हैं इंसानों के लिए और इंसान इन चीजों को इस्तेमाल करता है अपनी जात के लिए, अपने नफे के लिए और अपने ठीक होने के लिए, अपने कवि होने के लिए, अपने सही होने के लिए, अपनी इज्जत इफ्तिखार के लिए और अपने दुनिया के वजूद और हयात के लिए इन चीजों को ये इंसान इस्तेमाल करता है। फिर बुजुर्गो दोस्तों, अब इंसान की अकलमंदी और बेवकूफी की बात यह है कि इंसान इन्हीं में से किसी चीज को इंतखाब करता है अपनी जात के लिए और अपनी कामयाबी के लिए। किसी ने लोहे का इंतखाब किया, किसी ने चांदी का इंतखाब किया, किसी ने कहा जमजम मिठाई, क्या कहा जमजम मिठाई का इंतखाब किया, किसी ने कुछ इंतखाब किया, किसी ने कुछ। तमाम दुनिया के इंसानों ने जो चीजें अल्लाह ने इंसान ही के लिए बनाई हैं उनमें से मुरक्कब या मुफरद किसी को इख्तियार कर लिया अपनी जिंदगी गुजारने के लिए और अपनी जिंदगी भर की कामयाबी के लिए और अपनी तमाम हाजात की दूरी के लिए, तमाम मुश्किलात की सहूलत के लिए, तमाम आसानियों को हासिल करने के लिए, तमाम खराबियों से बचने के लिए, तमाम कमालात पर पढ़ने के लिए एक न एक चीज किसी न किसी इंसान ने अख्तियार कर रहा है। जैसे सुनार ने सोने और चांदी को, और जैसे लोहार ने लोहे को, जैसे बड़ियों ने लकड़ी को, और जैसे दर्जियों ने कपड़े को। अब दर्जी पूछे क्या चाहिए, क्या कपड़ा, क्या क्या करो, सब काटेंगे और सियेंगे और मजदूरी लेंगे। तो हर एक ने कोई न कोई चीज अपना मतमह नजर और अपना मकसद हयात और अपनी कामयाबी का मदार और अपनी हाजात के पूरा होने क्या सबब किसी न किसी चीज को करार दिया। और कुछ नहीं तो कुछ लोगों ने तमाम दुनिया के इंसानों के पैखाने को बटोर नहीं को जरिया बनाया अपनी तमाम कामयाबी। सबके गटर में से पैखाना निकालो और उसमें से बैटरी बनाओ और बैटरी में से रोशनी तैयार करो और रोशनी को मसालनुमा बनाओ और मसाले को पैकेट में बंद करो। ऐसा तमाम दुनिया भर के इंसानों के पैखाने ही को मकसद हयात बना लिया अपनी हयात का सब। इसी तरह तमाम दुनिया के इंसानों पर और अपने ऊपर हम लोग नजर डालें। हाँ, ये पेचक वाला, ये कौन है, ये पेचक वाला है, ये ताले वाला है, ये जापान बटन वाला है, ये जापान जो चीज उसने ले ली है दुनिया की कोई चीज वो वही वाला करके बैठो। अब वो मुझको खुश है कि मेरे जापान बटन से कामयाबी मेरी मिल रही है। ये कार कहां से आई, जापान बटन से, और ये गोटी कहां से बनी, जापान बटन से, और तुम्हें ये औज मौज कहां से मिला, जापान के बटन से, अलग अलग वो बटन ही उखड़ा दिया। अब ये इंसान की बेवकूफी है कि जो चीजें इंसान के लिए अल्लाह ने पैदा की हैं उसके माशियात के लिए, इक्तसादियात के लिए, दिफाइयात के लिए, हयात दुनिया के लिए, उन चीजों में से किसी चीज को मकसद हयात करार देता कि मेरी जिंदगी का मकसद भी यही है, ये उसकी बेवकूफी गहराई। अकलमंदी की बात ये थी कि वो ये सोचता ये सब चीजें तो मेरे लिए हैं, मैं किसके लिए हूं। सोचने की और समझने की बात ये थी और अकल से काम लाने की बात ये थी कि अपनी अकल को तेज करता और अपनी अकल को, अपने अकल के शहबाज को लेकर उड़ता और यूं कहता सब कुछ बनाया अल्लाह ने मेरे लिए और मुझको बनाया अल्लाह ने किसके लिए, अल्लाह ने अपने लिए। मेरा मकसूद अल्लाह, मेरा मकसद हयात रज़ा इलाही, मेरा मकसूद तामील हुक्म इलाही। अल्लाह राजी कैसे होता है, अपने हुक्म के पूरा होने से। उसका हुक्म कहाँ है, दीन में, और दीन कहाँ, इल्मे दीन में, और इल्मे दीन कहाँ है, कुरान में। तो गोया हमें अल्लाह ताला अपनी किताब भेजकर अपने अहकाम पर चलाने के लिए पैदा किया है कि मेरे हुक्मों पर चलो और मेरी बात को मानो और अपने आप को उसके मुताबिक बनाओ तो अल्लाह तुमसे राजी हो जाएगा। अब तुमको राजी होने के लिए बनाया,
अल्लाह ही ने अपने लिए बनाया था, तो तुम अल्लाह का तुम राजी हो। मेरे बुजुर्गो दोस्तों, आज इंसान के सामने ये मकसद नहीं, वो अल्लाह को नहीं मकसद बनाता, लोहे को बनाता। वो अल्लाह को मकसद नहीं बनाता, जानवर को बनाता। वो अल्लाह को मकसद नहीं बनाता, किसी सितारे को बनाता। वो अल्लाह को मकसद नहीं बनाता, किसी दाने को मकसद बनाता। वो अल्लाह को मकसद नहीं बनाता, किसी जर्रे को मकसद। अल्लाह को नहीं मकसद बनाता और किसी और चीज को मकसद। वो किसी और चीज को मकसद बनाएगा, वो अल्लाह को नहीं बनाएगा। अंबिया अलैहिस्सलाम को दुनिया में तशरीफ ले आए, और जब इंसान इन बेवकूफियों पर उतरता था तो अंबिया अलैहिस्सलाम उन इंसानों की बेवकूफियों को बतलाते और उनको हिमाकत की तरह मंसूब करते और उनके अक्ल को सफाहत से ताबीर करते और फिर यूं फरमाते, ये सब तुम्हारी बेवकूफी और हिमाकत है जो तुम कायनात में अपने आप को लगाकर उनमें अपनी कामयाबियां देख रहे हो और उनमें अपनी हाजात का कदा देख रहे हो और उनमें अपनी जरूरियात के पूरा होने को देख रहे हो और उनमें तुम अपनी ख्वाहिशात के पूरा होने का मंजर देख रहे हो और उनमें तुम अपने तमाम हाजात का इंतजाम देख रहे हो, ये तुम्हारी अकल की खराबी है। क्यों अकल की क्यों खराबी? इसलिए कि फर्ज के लिए लोहा आपने तजवीज कर लिया, लोहे ने चंद चीजों में कामयाबी दी, बाकी चीजें गायब। बराह रास्त लोहा तो कामयाबी देता नहीं, तो बेचना पड़ता है। बेचा तो उससे पैसा बनता है, पैसे में जितनी कामयाबी रखी वो मिल गई, बाकी गायब। क्योंकि पैसा भी मखलूक है और उसके मुनाफे भी महदूद है और उसका नफा भी थोड़ा है और उसकी जिंदगी भी थोड़ी है। पैसे ही खत्म हो गए, क्या कर लो? तुमने लोहे से पैसा बनाया और चोर ने आकर पैसा कमाया, वो सारा पैसा ले गया, ना लोहा रहा ना पैसा रहा, अब क्या कर लो? इसलिए जिसने किसी मखलूक को अपना मकसूद हयात बनाकर और अपनी जरूरतों के पूरा होने का जरिया समझकर मकसूद को बनाया, किसी शय को बनाया, किसी मखलूक को बनाया, किसी पैदा की हुई चीज को बनाया, वो बड़ा बेवकूफ है। उसे ये नहीं पता कि ये मखलूक कब तक के लिए पैदा की गई और इसका नफा कब तक के लिए पैदा किया गया और इसके चारों में क्या चीज घिरी हुई है और कौन सी चीज उसको लिपटी हुई है, इसको इसका तुम्हें पता नहीं। लिहाजा अपनी हिमाकत की वजह से इसमें लगा हुआ है। चाहे कितने लोहे वाले मारे गम के डूबे हुए हैं और कितने सोने और चांदी वाले गम के मारे डूबे हुए हैं और कितने गल्ले वाले अपनी फिक्र में डूबे हुए हैं और कितनी दुनिया में जिंदगी गुजारने वाले, उन्होंने जिस चीज को भी बनाया हो अपना मकसूद जिंदगी, वो उसी में डूबे हुए हैं, खूब डूबे हुए। यहां तक कि नमरूज को पता चला कि आज रात एक मर्द से एक औरत में वो बच्चा मुंतकिल होने वाला है जो बच्चा मेरे तख्ते को उलट देगा। नमरूद ने मसूद बनाया था मुल्क को और माल को और असाकिर को और असलहा को और अपनी पब्लिक को, अपने माता को उसने मसूद बनाया था, पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया का बादशाह। और उसने मुल्क के जाम में आकर और माल के गोते में डूबकर और अपने पास चीजों की बोहताद देखकर वो ये कह रहा था कि मेरे जैसा कोई नहीं, मेरे जैसा कामयाब कोई नहीं। लेकिन किसी नजूमी ने या किसी तारा देखने वाले ने या किसी काहिन ने इतनी सी बात उसके कान में डाली कि नमरूद, आज की रात मर्द से औरत की जानिब एक बच्चा आ रहा है, मुंतकिल हो रहा है, तेरा तख्ता उलट गया। अब इस चक्कर में कि मेरे जैसे मुल्क और मलिक को कौन उलट सकता है, अब फिर वो बच्चा। उसने कहा ये क्या मुश्किल है, आज रात हम मर्द औरत को मिलने ही नहीं देंगे, आज की रात मर्द औरत को मिलने नहीं देंगे। और कहने वाले कहा तेरे शहरी भी ऐसा होगा,
मैं होने नहीं हो सकता। जब तक मेरा अंदर हुक्म है, अब मेरे अंदर इख्तदार है, अब मेरे अंदर इख्तियार है, अब मेरे अंदर असबाब है, अब मेरे पास मुल्क है, अब मेरा कहा सब मानते हैं, आज मैं काम नहीं होने दूंगा। शान से वजीर आजम साहब को बुलाया, कहा देखो आज मर्दों से कह दो अपनी औरतों के पास न जाए। अब वजीर आजम की बीवी को बुलाया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की माँ को, और कहा कि आज तमाम औरतों में इंतजाम करो, कोई औरत किसी मर्द के पास न जाए। आज मियां बीवी इकट्ठे न होने पावे, अब मर्द औरत नाजायज इकट्ठे न होने पावे, मर्द को एक तरफ कर दो औरतों को एक। अब बादशाह ने यह कहा, अब मैं खुद भी राज हो जाऊंगा। अब वजीर आजम से कहा तू भी राज हो जाए, और उनकी बीवी से कहा तू भी राज हो जाए। साहब रजगाई शुरू हुई, ये इंतजाम किया उसे बहुत बड़ा, और अपने शहर के मर्द औरतों को इनकला कर लिया, सबको घरों से निकलवा लिया, एक मैदान मर्द मर्द, एक अवदान एक मैदान में औरत औरत। और जज्बा क्या, वो जो खबर लगी है कहीं सच्ची न हो और आज रात कोई बच्चा जा न रहा हो, मुंतकिल न हो रहा हो, लिहाजा आज मैं मुंतकिल नहीं होने दूंगा, मेरे इख्तियार इख्तदार में इतना। अब सुनिए, वजीर आजम साहब आए कोई बात करने बादशाह से, पहुंचे तो देखा आंख लग गई, बादशाह की आंख चमक गई, आखिर इंसान ही तो है, लाख कहे कि मैं यूं करूंगा वो करूंगा, मियां उसकी आंख भी अल्लाह के कब्जे में और उसकी झमक भी अल्लाह के कब्जे में और उसकी पलक भी खुदा के कब्जे में, बस यही बेवकूफ है इंसान, ये इसमें अकल नहीं आती कि मेरी हर चीज अल्लाह के कब्जे में, मेरा बाल बाल अल्लाह के कब्जे में, मेरा रोआ रोआ अल्लाह के कब्जे, मेरी हड्डी हड्डी अल्लाह के कब्जे, मेरी पसली पसली अल्लाह के कब्जे, मेरी रग रग अल्लाह के कब्जे में, मेरी रूह शराइत अल्लाह के कब्जे में, मेरा खून का जरियान और बहना अल्लाह के कब्जे में, सब चीज मेरे अल्लाह के कब्जे में, ये अकल नहीं आती। उस बादशाह की अकल में ये बात नहीं आई कि मैं सो नहीं सकता, नहीं आज मैं जागूंगा। जाग रहा है, जागते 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 पट से सर नीचे गया तकिए पर या काहे पर, और आंख लग गई। वजीर आजम पहुंचे तो देखा सो रहे, वजीर आजम तो अपनी बीवी को ख्याल आया कि चलो राम मियां का हाल तो देख ले। उसाम मियां मिले बादशाह के सिरहाने, कहा मिले बादशाह के, बोलो ना, बादशाह के सिरहाने मिले मियां साहब यानी वजीर आजम साहब, आई थी बात करने, आई थी बात करने और पूछने इंतजाम कैसा हो रहा है, ठीक है सारा सब काम चालू है। वो जनाब वो तो सो रहा था बादशाह, और बीवी साहबा की आंख जो पहुंची मियां को, अब मियां को लगी बीवी को, वहीं लिपट लिपट के और वहीं सोबत करके इब्राहिम अली साहब चले गए। लिए साहब अगर ये किस्सा सही है, अब मैंने अपने मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह से कई बार सुना, उनकी जुबानी से कई बार सुना, कहीं देखा भी किसी ना कि वजीर आजम साहब और उनकी बीवी बादशाह को सोता छोड़ वहीं मियां बीवी दोनों के दोनों ने आपस में मिलाप किया और सोबत किए, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम वजीर आजम के बेटे। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब जवान हुए, अच्छा फिर ये कि नजूमी ने दूसरे दिन ये खबर दी बादशाह से, बादशाह ने पूछा ठीक है, उसने ठीक कहा, वो तो रात आ गए, वो तो रात पहुंच गए, मुंतकिल हो गए। अच्छा तो बादशाह ने दूसरा ऑर्डर जारी किया कि आज रात जिसके घर में बच्चा आया हो और हमल ठहरा हो, हमल साकित, इस कात हमल का कानून बन गया, साकित को साकित साकित को साकित और साकित पाकिस्तान बन गया। बीवी साहबा को पता चला, बीवी साहब तो मुंतजमा थी, क्या थी मुंतजमा आला, ये औरतों से इंतजाम का काम लेना ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम
کے زمانے سے ان کی ماں سے شروع ہوا عورتوں سے ملک کے انتظام کا کام لینا. اللہ تعالیٰ نے بہت جلد ولادت عطا فرمائی. انہوں نے اس ابراہیم علیہ السلام کو ایک پہاڑ کے غار میں پہنچا دیا, غار میں ڈال کے چلی گئے. کسی کو پتہ نہ چلا کہ پیٹ میں کچھ تھا, کب آیا اور کب گیا. اور اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تربیت اس طرح فرمائی کہ ایک انگوٹھے میں اللہ نے شہد نکال دیا اور ایک انگوٹھے میں دودھ. جب ان کو بھوک لگے تو ان کو دایا کی اور مردیا کی اور کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑتی تھی, میٹھی میٹھی چیز کھانے کو جی چاہا تو شہد کا انگوٹھا چاٹنے لگے. پھر اللہ نے یہ کیا کہ ایک دن میں ان کی اٹھان اور نشو نما ہفتے اور مہینے بھر کر دیا, ایک دن میں ایک ہفتے کے برابر بڑھتے تھے. اور اولاد اور بچے جو ان کی زندگی بڑھتی ہے پیدا ہونے کے بعد, وہ جس تناسب سے بڑھتی ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تناسب اللہ نے اپنی قدرت سے بڑھا دیا. وہ ایک سال میں لگنے لگے 7 سال کے, کیسا بھی اور ایک مہینے میں لگنے لگے کتنا معلوم, کتنے مہینے ہو گیا اس طرح. اب چکرا گیا نمرود, کچھ اس میں کچھ نہیں آیا. چاند ابراہیم علیہ السلام جوان ہوئے, بالغ ہوئے, عمر پائی, فرشتہ آیا, نبی بنے. اللہ نبی بنا کے بھیجا اور کہا اے ابراہیم میں تم کو نبی بنا کے بھیجتا ہوں اور میں تم کو اپنی دعوت اللہ کا کام تمہارے سپرد کرتا ہوں کہ میری طرف لوگوں کو دعوت دو. اور یہ جو بادشاہ ہے تمہارا نمرود, اس کو دعوت دو اس بات کی کہ اے نمرود تو بندہ ہے بندہ اور تو مخلوق ہے مخلوق اور تو مملوک ہے مملوک اور تو چھوٹا ہے چھوٹا اور تو عاجز ہے مسکین. مولا نے تجھ کو پیدا کیا, رب نے تجھ کو ہم کو پالا, تجھ کو جو کچھ دیا ہمارے رب نے دیا, اس کو یہ بھی اختیار ہے جب چاہے چھین لے, اور اس کو ایک بھی اختیار ہے نہ چھینے اور تجھی کو چھین لیا. لہذا تم اے نمرود بجائے اس دعوے, اچھا یہ نمرود دعویٰ کرنے لگا تھا کہ میں تمام دنیا کا رب میں ہوں اور تمام دنیا کا معبود میں ہوں, اپنی عبادت کراتا تھا اور اپنی ربوبیت کا دعویٰ کرتا تھا, آج سب کو میں پال رہا ہوں, تمام دنیا کے مرد عورت مجھ سے پل رہے ہیں اور تمام جانور مجھ سے پل رہے ہیں اور تمام چیزیں مجھ سے چل رہی, میرے حکم سے چلتی پھرتی ہیں اور میرے حکم سے گھٹتی بڑھتی ہیں اور میرے حکم سے جیتی مرتی ہیں, ساری مخلوقات میرے قبضے میں, میں سب کا رب ہوں, میں سب کا معبود ہوں. یہ اس کا دعویٰ تھا. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بڑی شان سے پیدا کیا اور بڑی شان سے بڑھایا اور بڑی قدرت سے ان کو آگے کیا اور بڑی قدرت سے اللہ نے ان کو نبی بنایا اور اللہ نے نبی بنا کر نبوی کی ضرورت. نمرود کے پاس پہنچے اور دعوت کے کام, اے نمرود. ہاں ابراہیم کیا کہتے ہو, دیکھو بات مان جائیے, آپ رب نہیں ہیں, آپ مالک نہیں ہیں, آپ کو ہم کو سب کو خدا نے پیدا کیا, تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ آپ کو ملک دے دیا بہت بڑا, ساری دنیا کا آپ کو بادشاہ بنا دیا, یہ اسی نے بنایا ہے, جب چاہے گا ہٹا دے گا اور جب چاہے گا چھین لے گا. تو نمرود نے کہا اے ابراہیم یہ بتلاؤ کہ تم جو رب رب کر رہے ہو اور کسی اور رب کی دعوت دے رہے ہو اور مجھ کو رب نہیں مانتے, تو تمہارے رب میں صفتیں کیا کیا ہیں؟ رب صفت والا ہے بے صفت والا, قدرت والا بے قدرت والا, عزت والا بے عزت والا, کہ شان والا یا بے شان والا, یہ بتلاؤ اس کے اندر ہے کیا خوبی, اب یہ بتلاؤ اس کا کمال کیا ہے. جب نمرود نے یہ سوال کیا تو ابراہیم علیہ السلام اس کا جواب دیا. تیسرے پارے میں
خدا نے اس قصے کو نقل کیا. قرآن کے تیسرے پارے اور کیا نقل کیا؟ جواب نقل کیا. قال ربي الذي يحيي ويميت قال ربي الذي يحيي ويميت. فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں, میرا رب حیات دیتا ہے اور میرا رب موت دیتا ہے. حیات دینا موت دینا میرے رب کے ہاتھ. تو نمرود نے جھٹ سے جواب دیا اور فوراً اس کے منہ سے نکلا, قال انا احی و امیت قال انا احی و امیت. اس نے کہا ابراہیم علیہ السلام کے جواب پر جواب الجواب, میں بھی حیات دیتا ہوں اور میں بھی موت دیتا ہوں. کیا کیا کہا؟ میں بھی حیات دیتا ہوں اور میں بھی موت دیتا ہوں. حیات موت میرے پاس بھی ہے. اگر اس صفت کے ہونے کی بنا پر تم اپنے رب کو رب کہتے ہو تو یہ دو صفتیں میرے اندر بھی موجود ہیں, مجھ کو رب کہو مان لو. اب ابراہیم علیہ السلام فرمایا, آپ حیات کیسے دیتے ہیں اور آپ موت کیسے دیتے ہیں دکھلائیے مجھے. حیات موت دے کے دکھلائیے. اس نے جلاد کو حکم دیا, پڑھ کے لاؤ جیل خانے میں سے دو آدمی. دو آدمی جیل خانے سے پڑھ کے لایا. جلاد سے کہا ایک کی گردن مار اور ایک کی گردن چھوڑ, جس کو چھوڑ اسے کہا چلا جا اور جس کو مار وہیں گرا دے. اور گرا جا جلاد نے ایک ہی گردن مار دی. اس نے کہا نمرود نے ابراہیم دیکھو موت دی کہ نہیں دی میں نے, میرے حکم سے موت ملی نہیں رہی. اب دیکھو میرے حکم سے حیات ملی نہیں رہی. اسی کا نام تو حیات دینا ہے, اسی کا نام تو موت دینا ہے. سمجھ گیا ابراہیم علیہ السلام کہ یہ آدمی اتنا ڈوبا ہوا ہے بے وقوفی میں اور اتنا بے عقل ہے کہ حیات دینے اور موت دینے کے معنی نہیں جانتا. حیات دینے اور موت دینے, حیات دینے کی حقیقت موت دینے کی حقیقت, حقیقت الاحیاء و حقیقت الاماتة ما یعرف هذا الشخص البلید, هذا الشخص البلید ما یعرف. یہ شخص اتنا بیوقوف ہے کہ جانتی نہیں احیاء اور اماتة کی جگہ, کیونکہ اس نے زندہ کو زندہ چھوڑنے کا نام حیات زندہ کرنا قرار دیا اور زندہ کے اوپر گردن چل زندہ کی گردن پر تلوار چلوانے کا نام حیات دینا قرار دیا. حالانکہ حیات دینا کہتے ہیں مردہ جسم میں روح ڈالنے کو, اور مردہ کرنا کہتے ہیں زندہ جسم سے روح نکالنے کو. زندہ جسم سے روح نکالنا احیاء ہے اور روح ڈالنا, روح ڈالنا احیاء ہے اور روح نکالنا عبادت ہے. مگر اس شخص کی عقل میں احیاء اماتہ کے معنی نہیں آئے, اس نے اپنے فعل کو احیاء اماتہ کرا دیا. سمجھ گئے بڑا بیوقوف. اچھا اس کا دعویٰ یہ بھی تھا کہ پیر تلے کی زمین بھی میری اور سر اوپر کا آسمان بھی میرا. سر اوپر کا دعویٰ اس کا بڑا زبردست تھا. وہ یہ کہتا تھا کہ اوپر جو آسمان ہے یہ پرانا آسمان یہ بھی میرا. اگر ابراہیم علیہ السلام چاہتے تو یہیں اس کو دھڑ سے پٹک دیتے اور اس کا گلا گھونٹ دیتے اور یوں کہتے بتلا تیری عمر کیا؟ کہتا میری عمر 100 برس کی یا 400 برس یا اتنے برس جتنی بھی رہی. اور آسمان کی عمر کیا؟ کیا آسمان کی تو ہزاروں لاکھوں برس. اچھا تو آپ ابھی زندہ بھی نہیں تھے. اور قلب کو سلامتی کی دعوت دیتے ہیں کہ قلب کو سلامتی کے ساتھ استعمال کر, دل میں دیکھ, عقل سے سوچ, خیال کر اور یقین کر کہ تیرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں, نہ تیری جان اپنے ہاتھ میں, نہ تیرا بال اپنے ہاتھ میں, نہ تیری سیاہی اپنے ہاتھ میں, نہ تیری سفیدی اپنے ہاتھ میں, نہ تیری کڑک اپنے ہاتھ میں, نہ تیری آواز اپنے, نہ تیری آواز, نہ تیری آواز,
نہ تیری آواز اپنے ہاتھ میں, نہ تیری نظر اپنے ہاتھ میں, نہ تیری فکر اپنے ہاتھ میں. جب چاہے خدا تیری فکر کو مار دے, اور جب چاہے خدا تیرے دماغ کو جلا دے, اور جب چاہے خدا تیرے دماغ پر موٹا پردہ لا کے ڈال دے, موٹا پردہ لا کے ڈال دے, اور جب چاہے خدا تیرا دل مار دے, اور جب چاہے خدا تیرے دل کو ہارٹ اٹیک کر دے. جو چاہے کرے, تو اپنے دل کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتا. خدا ہمارا تیرے دل پر قبضہ رکھتا ہے, ہمارے دل پر وہی کرے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی آئے, ایک ایسی, وہ بھی بہت بڑے نبی اور رسول تھے, اور بھیجے گئے اپنے زمانے کے بادشاہ کی طرف, اپنے زمانے کے طاقتور قوم کی طرف, اور اپنے زمانے کے صاحب اقتدار کی طرف, اور اپنے زمانے کے ان کی طرف. اب موسیٰ علیہ السلام آیا, فرعون بھی یہ دعویٰ کرتا تھا کہ میں تمہارا رب ہوں, بلکہ وہ صرف رب کا دعویٰ کرتا تھا نمرود, اور یہ کہتا تھا انا ربکم الاعلا. اے مصریوں, اے سوڈانیوں, اور اے دنیا کے انسانوں, میں تمہارا رب اعلی ہوں. کیا ہوں تمہارا؟ میں سب سے اونچا, سب سے اونچا, کہ مجھ سے اوپر کوئی اونچا تمہارا رب نہیں, بہت اونچا, اور سب سے اونچا تمہارا رب اعلی کا دعویٰ کرتا تھا. اور کہتا تھا اگر میرے علاوہ کسی کو معبود بناؤ گے تو ہم بتائیں گے تم کو اس کی سزا بھگتائیں گے, بتائیں گے ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم کیا کیا تکلیف دے سکتے ہیں اس خیال میں. اب اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. کس کو بھیجا؟ موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اسی طرح پیش آیا, بلکہ اس کو تو یہ تو کسی تاریخی کتاب میں ملے گا ابراہیم السلام کی پیدائش کا قصہ, لیکن موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا قصہ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھر دیا. کیا یہاں بھی کسی نجومی نے یہ کہہ دیا کہ اسرائیلی قوم میں ایک بچہ ہونے والا ہے جو اے فرعون تیرے تختے کے الٹنے کا سبب ہوگا. اور اس نے کیا قانون بنایا؟ اس نے جو مشورہ لیا اپنے آدمیوں سے, تو اس مشورے میں یہ بات طے ہوئی. کیا طے ہوئی؟ کہ دیکھو جس گھر میں, اسرائیلی گھر میں بچہ متولد ہو, اس کو فوراً پکڑ کر مار دیا جائے, قتل کر دو ٹکڑے کر دیا جائے, بلکہ کئی ٹکڑے کر دیا جائے. یہ قرآن میں دونوں لفظ ہیں, جو تقتیل کا بھی لفظ ہے, تقتیل کہتے ہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دو. یہ قانون بن گیا. ابھی موسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف نہیں لائے کہ 70,000 بچے اسرائیلی مارے گئے. کتنے مارے؟ جس اسرائیلی گھر میں بچہ اور سیدھے پہنچا جیل, اور وہی مارا گیا, پکڑا گیا اور مارا گیا. کتنے مارے گئے؟ 70. یہ قرآن میں 70,000 کا لفظ نہیں ہے, لیکن تاریخوں سے معلوم ہوا اور تفسیروں سے معلوم ہوا 70,000. 70,000 بچے مارے گئے. اتنے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی, ولادت ہوئی. تو آتا ہے بعض تاریخوں میں اور بعض تفسیروں میں کہ کسی نے خبر پہنچا دی, اور نبی پہنچا دے تو وہاں تو سی آئی ڈی چھٹی ہوئی تھی, اور ہر گھر میں دیکھتی رہتی تھی, ہر وقت کس کے گھر کیا ہوا, کس کے گھر کیا ہوا. پتا چلا کہ آج ان کے یہاں بچہ پیدا ہوا. اب تو نہ سمجھو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ دل دھڑک, دل میں لگے جھٹکے, عقل گئی, عقل قابو میں نہ آئی. جلدی سے موسیٰ علیہ السلام کو لے اور روٹی پکنے والے تنور جو آگ سے بھرا ہوا تھا اس میں ڈال دی, اس میں ڈال دی. بعض تفسیروں میں نے دیکھا تو اس میں ڈال دی. اب موسیٰ علیہ السلام کے تنور میں وہ تلاشی لینے والے تلاش کر گئے ہر جگہ, تنور کو نہیں دے گا تنور. اب جب چلے گئے تو جلدی سے ماں
कहने लगी हाय मेरी अकल मारी गई, वही ले जाते उनकी खुशामद करते शायद छोड़ देते, वो तो आग में जल जला के खत्म हो गया होगा। अब जो देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम मुस्कुरा रहे हैं और चेहरे से नूर दरख्शा है, जल्दी से निकाला आग से, आग ने कहीं जलाया नहीं था, आग ने कोई चीज नहीं जलाई, सीने से लिपटाया, खूब प्यार किया। अब समझ ये बात आई कि करें क्या, अगर हम छोड़ते हैं तो फिर कोई आगे ले जाएगा, वो तो घूम रही थी, गुमाश्ते घूम रहे थे और तलाशी लेने वाले तलाशी करते फिर रहे थे और बार बार हो रही थी घर घर की तलाशी। इतने में ख्याल आया कि आओ इसको संदूक एक बनाए और संदूक में इसको रखे और उसको बंद कर दे और ये दरिया नींद चल रहा है, इसने जाके डाला दिल में उनके बाद अल्लाह ने ये डाली। उन्होंने ताबूत बनाया, ताबूत में मूसा अलैहिस्सलाम को रखा और उस ताबूत को ले जाकर दरिया नील में। अब वो ताबूत दरियाए नील में और दरियाए नील में चल रहा, अल्लाह अपनी कुदरत से फिरौन के महल की तरफ ले जा रहा हूं। फिरौन की बीवी आसिया ये भी इसराइली कौम में से थी, लेकिन फिरौन आशिक होकर ले आया था, औलाद कोई हो नहीं रही थी, साल साल से औलाद की तलब थी, लेकिन फिरौन बावजूद इतना बड़ा रब होने के और बावजूद इतना बड़ा माबूद होने के एक कचरा बच्चा भी निकाल न सका और एक साकित माकित बच्चा भी साकित लाकित बच्चा भी निकाल नहीं सका, वो जनाब उसी तरफ बीवी साहब महल सराय में बैठी थी आसिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, देखा कोई चीज दरिया में चली आ रही, भेजे अपने मुलाजिम, वो दरिया से उठा के लाए, ताबूत खोला गया, देखा एक बच्चा बड़ा खूबसूरत नूरानी जमील जमील नूरानी रोशन पेशानी दरख्शां खूब प्यारा, इनको कोई बच्चा था नहीं, इनके दिल में अल्लाह ने उनकी मोहब्बत डाल दी, मूसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत ली। अब इन्होंने निकाला ताबूत, मेरा ले पालक है ये, मेरा ले पालक मैं पालूंगी। इतने में आया फिरौन, फिरौन तो किस्सा बयान किया कि एक यहां मिला तो ओहो यही बच्चा ना हो, क्या 70,000 में मर गया होगा, तुझे एक बच्चा रहा, एक बच्चा मैं पालना चाहती हूँ, उसे पालने नहीं देता। अच्छा अच्छा ये बड़े बड़े मर्द जो है ना अपने औरतों में कहे में जल्दी आ जाए, औरतें इन पर हावी, ये हावी सब पर और औरत इन पर। हजार जो मैंने छोड़ दिया, अब जनाब दूध कौन पिला गए, आसिया की छाती में दूध नहीं, क्योंकि बच्चे नहीं है कोई, अब दूध कहां से आवे, अब दूध के चक्कर में कि दूध कहां से आवे, दो दूध जानवरों को पिलाया नहीं पिया, औरतें जो दूध पिलाने वाली थी मिस्र में वो लाई गई बुलाई गई, एक दो तीन दस बीस सौ हजार जो ही ले मुंह में दे अपने पिस्तान दे तो मूसा अलैहिस्सलाम ऐसा मुंह बनाए और मूसा अलैहिस्सलाम ऐसा अपना मुंह फेर ले कि बावजूद भूख और प्यास के किसी अपनी माँ के अलावा किसी का पिए ही नहीं। इतने में माँ ने भेजा मूसा अलैहिस्सलाम की बहन को, ए बहन जाके देख मियाँ को कौन उठा ले गया, मियाँ कहाँ है, तैयार सुन टीले पर चढ़ी, वहां से महल शाही फिरौनी साफ नजर आ रहा था और उसमें जो कुछ हो रहा था वो दिखाई दे रहा था और जो कुछ हो रहा था वो सुनाई दे रहा था। इन्होंने देखा कि भैया किसी का दूध नहीं पी रहा है, अब देखा कि भैया जहां किसी औरत छाती लाते हैं भैया मुंह फेर लेते, भैया मुंह फेर लेते, दौड़ के आई और कहा ए भाइयों एक औरत हमारे यहां भी है उसकी भी दूध आ रहा है, अगर कहो तो हम उसे लावें।
हाँ भाई लाओ। ओहो लाओ, शायद किसी का दूध पिए, ये तो किसी का पीते ही नहीं, ये तो किसी की तुम्हें समझ ही नहीं होता, क्योंकि अंबिया अलैहिस्सलाम को अपने नफ्स पर बड़ा काबू होता है, अपने नफ्स पर भूख और प्यास में कोई हराम काम नहीं करते। जब अल्लाह ने हराम कर दिया तमाम औरतों का दूध आप पर, तो आप हराम दूध कैसे पीते? खुदा कुरान में फरमाता है वहर्रमना अलैहिल मरादे, हमने दूध पिलाने वालियां सारी हराम कर दी, मिसाल तो जो हराम है तो कैसे पी। लिहाजा हराम काम अंबिया अलैहिस्सलाम बचपन से अल्लाह ने उनकी फितरत भी रखा है तो कोई काम गलत नहीं करेंगे और कोई काम हराम नहीं करेंगे। बस जी इतने में ये गई, उन्होंने मंजूरी दे दी, लाओ सारा को। ये गई, ए अम्मा भैया किसी का नहीं पी रहा है, चल शायद तेरा पी ले, चलता है तेरा पी। वो भी दौड़ी दौड़ी आई और आने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम दिए गए उनकी गोद में, मूसा अलैहिस्सलाम भूखे तो थी और प्यास तो थी और नफ्स इतने देर से काबू पा रहे थे और भूख और प्यास दबाए जा रहे थे, ऐसा क्या, ऐसा जैसे लोहा मकनातीसी लोहा जैसे लोहे से चिपक जाता है खुद ब खुद, पता नहीं चलता कब चुपता और चलना नजर नहीं आता। इस अब जो छाती पकड़ ली अपनी माँ की और दूध पिया, करीब था कि मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा के मुंह से निकले ये मेरे ही तो बच्चा है, अल्लाह ने फौरन मोहर लगाई, चुप चुप ये कहिए बस, अरे तुम्हें कहानी में मतलब हुआ। मेरे बुजुर्गो दोस्तों, बेटा मिल गया, हज आसिया ने फरमाया ले जाओ अपने घर और दूध पिलाती रहो, कभी कभी लाया करो, लोग वापस हो गए। जिस घर से निकले थे अल्लाह ने उसी घर में, पहले डरते डरते घर में थे, अब बाइज्जत बादशाहत हुकूमत के खर्चे पर घर में आ गए। अल्लाह की कुदरत देखो, अल्लाह की, हाँ एक फिरौन की कुदरत देखो, एक अल्लाह की कुदरत देखो। एक फिरौन कहता है मैं हूँ कुदरत वाला, मैं हूँ रब आला और मैं हूँ तुम्हारा इलाहे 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 महबूद और इलाहे मुहब्बत, मैं तुम्हारा, एक वो दावा करता है, एक अल्लाह ताला आपकी कुदरत दिखाता। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आप कभी कभी आते थे और फिर जब बड़े हुए तो बाकायदा आने रहने लगे। एक मरतबा बैठे हुए थे फिरौन की रान पर, फिरौन की दाढ़ी से खेल रहे थे, ये क्या कर रहे थे, फिरौन ने हाथ मारा कि क्या करता है, क्यों दाढ़ी के बाल मारता है? मूसा अलैहिस्सलाम आया गुस्सा और मारा जोर से एक तबा, ये जो तमाशा जोर से मारा तो फिरौन ने कहा हो न हो ए आसिया, ये वही बच्चा मालूम होता है जो मेरा तख्ता उल्टे है। अल्लाह फिरौन से कहलवा भी रहे बार बार ताकि ये हो गया, हाँ अला वजिल बसीरा मरा है, अला वजिल बसीरा गुलाम जरील है, ये हो न हो वही बच्चा मालूम होता है। हजार के फरमाया वो 70,000 में मर भी गया होगा, मेरे तो कोई बच्चा नहीं, अब तेरे अंदर इतना जोर नहीं, कोई बच्चा तू देता नहीं, अल्लाह ने एक बच्चा दिया, एक बच्चा मिल गया है, मैं उसको ले पालक बनाया उसे भी छीनता, मैं ही छीनने दूंगी जब तो मेरी जान है। अरे देख मगा अंगारा पिछला अंगारे का और मगा हीरे का, एक तरफ लाल हीरा मगा और एक तरफ अंगारा मगा, अंगारे के पिछले में अगर ये हाथ डाल दे तो ये वो बच्चा नहीं है, अगर हीरे और लाल में हाथ डाले तो वही बच्चा। चुनाव ने कहा ठीक, चुनाव ठीक। अब जो अंगारे का मंगाया तसला और इधर मंगाया लाल, अब वो दोनों को दोनों किए इकट्ठे, करीब था कि मूसा अलैहिस्सलाम का दस्ते मुबारक लाल और हीरे की तरफ चला जाता और उसमें से निकाल लेते और अंगारे से डरते, इतने में जिब्रील सलाम आए और कलाई पकड़ी और अंगारे बाहर मार दिए। और बच्चों का कायदा यह है कि जो चीज हाथ में आवे कट दे मुंह में डाले, कट दे मट्टी गिरी मट्टी की किसी चीज पर हाथ मारी नहीं और खट से मुंह में डाला। अब तक मैंने एक बच्चे को देखा कि अपने ही पैखाने में हाथ मारा और खट,
अरे वारे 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 बच्चे, तो हज मूसा ने अंगारे पर हाथ मारा और अंगारा मुंह में, जुबान आपकी जल गई, जुबान आपकी, जुबान आपकी जल गई और लुगरत आप में पैदा हो गई, और जुबान के जलने की वजह से आपका कलाम साफ सुथरा फसी वैसा ना रहा जैसा पहले था, मगर इसके बावजूद अल्लाह ताला ने आप ही को दाई बनाया। क्या बना? दावत का काम, फिरौन की दावत का काम और फिरौन की कौम की दावत का काम और अपनी बनी इसराइल के अंदर ही सलाह का काम सारा का सारा मूसा अलैहिस्सलाम ही से खुदा ले लिया। किस्से तो उनके लंबे हैं, आखिर में यह हुआ कि एक किमती को एक इसराइली में लड़ाई हो रही थी, इसराइली ने कहा ए मूसा ये देखो ये किमती मुझे मारे जा रहा है। उस जमाने का ये कौन सा फसाद था? ये किमती इसराइली फसाद कहलाता था। क्या किमती थे कौम हुकूमत में से और इसराइली थे कौम मूसा में से। मूसा अलैहिस्सलाम ने आवाज सुनी कि इसराइली को जुल्मन एक किमती मार रहा है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पीछे से एक मक्का एक एक मक्का किरती के पीठ पर मारा, ऐसा मारा कि हार्ट अटैक हो गया और दिल ही मर। क्यों? क्योंकि हर नबी में अल्लाह ताला 40 मर्दों की ताकत देता है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ताकत कितने की थी? आज मामूली पहलवान मार दे तो आदमी मर जाता है, तो मूसा अलैहिस्सलाम तो 40 पहलवानों की ताकत रखते थे। वो 40 पहलवानों की ताकत रखने वाले मूसा अलैहिस्सलाम आखिर क्यों ना उनके मुक्के से कोई न मर जाए, मगर मारने की नीयत से नहीं मारा था, मौत की नीयत से नहीं मारा था, छुड़ाने की नीयत से। कायदा ये कि जब दो आदमी लड़ रहे हो एक आदमी पीछे से कोई मार दे तो यूं हो जाता है, वो खुद ही खुद छूट जाता है, खुद को लड़ाई क्यों देखता है? आदमी आगे से लड़ रहा था एक पीछे से, वो पीछे देखता है मुड़कर लड़ाई छूट जाती है, अब कह रहे भाई लड़ाई छोड़ो, लेकिन वो ये कह नहीं पाया। अब मारा जो एक मुक्का, अब पड़ा बड़े पट से, अब बिल्कुल दिल के मुकाबले में पीछे से वही खट से गया। अब मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा डर लगा, ए अल्लाह ये तो मुझसे कुछ बहुत वैसी बात हो गई, मैंने तो जान से मारने का इरादा नहीं किया था, मैंने तो छुड़ाने के लिए मारा था, मारेंगे तवज्जो बटेगी, बटेगी और हटेगी तो लड़ाई खत्म होगी, ए अल्लाह ये क्या हो गया? अल्लाह मैंने बड़ा भारी जुल्म। अब अल्लाह के सामने रोने पीटने लगे। इतने में दूसरे दिन वही इसराइली जो पहले दिन था वो किसी और किमती से लड़ रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम को पहली मौत का बड़ा गम था और बड़ा असर था कि हाय हमारे हाथ से नाहक दुश्मन की कौम का एक आदमी मारा गया, मुझे मारने का इरादा नहीं था और मुझे मारना जायज भी नहीं था, उसने किसी आदमी को मारा नहीं था जान से, तो क्यों जान से हम मारते? सिर्फ इतना ही था कि आदमी को मार रहा था बस। मूसा अलैहिस्सलाम ने इस इसराइली को, अपने वाले इसराइली को दूसरे दिन भी इसी तरह लड़ते देखा एक और किसी से, अब पहली मौत पर बड़ा तासुब था, अब बड़ा गम था आपने, आपने कहा ओ कमबख्त बदनसीब, यही करता है तू, तू ही फसाद ही मालूम होता है, रोज नहीं से लड़ता रहता। उसने समझा कि मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा आज किसी पर नहीं मेरे ऊपर है, अक्कल किसी को मार चुके हैं, अगर आधा मुक्का मुझे मार गया तो मैं तो जल्दी मर जाऊंगा, मुझे एक मुक्के मरा मैं आधे मर जाऊं। फौरन चीख के बोला ए मूसा क्या तुम वही करना चाहते हो जो कल किया तुमने जो उसको मारा? ये तो बेचारा अपनी जान बचाने के लिए ऐसी बातें कह रहा, और मूसा अलैहिस्सलाम ने चाहा कि उस किरती को पकड़े दूसरे को, वो किरती भागा और उसने जाके कह दिया फिरौन से वो जो आप लोग तलाश कर रहे हो कातिल को, ये किरती का कातिल कौन, हमारी कौम का कातिल कौन? अरे वो कातिल आपका वही मुतमन्ना वही ले पालक बेटा है जिसका नाम मूसा है। फिरौन ने फौर अपनी मंगाई सारी, सारे मुशीरों का दफ्तर मंगा लिया और सारे मुशीरों की मस्जिद जमा ली
अगर क्या कहते हो भाई, मैंने तो पाला था अच्छी नीयत से, लेकिन लड़का बड़ा खराब निकला। लड़का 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 बड़ा खराब निकला और उसने बड़ा नुकसान पहुंचाया। उसमें इतनी हिम्मत और जुरत कैसे पैदा हो गई कि वो मेरी कौम में से एक आदमी को मार गया। आज पता चल गया कि खुद उसने इकरार कर लिया और उसके साथी ने इकरार कर लिया कि हमारा इस मकतूल का कातिल वही मूसा है। क्या राय है तुम्हारी? सब ने कहा फौरन उसको गिरफ्तार करो और उसको फौरन सूली पर चढ़ा दो। कसास कसास कसास। ये किस्सा कोई सुन रहा था उन्हीं मशरे वालों ने, उनमें से कोई मूसा अलैहि सलाम का दोस्त भी था और मूसा अलैहि सलाम को दिल से चाहता भी था, और हो सकता है कि इसमें मुखालिफ में से रहा हो क्योंकि इसराइली भी एक दो मुशीर हो और इसराइली चाहते ही हो मूसा अलैहि सलाम को। वो दौड़ा हुआ आया और उसने कहा ए मूसा जल्दी मिस्र छोड़ दो, भागो भागो भागो, तुम्हारी गिरफ्तारी का ऑर्डर हो चुका और तुमको पकड़ने का हुक्म हो चुका है और तुमको मारा जाएगा, ये तय हो चुका। मूसा अलैहिस्सलाम ने न घर में खबर की न बाहर, वहीं से जहां खबर लगी वहां से आप भागे भागे भागते भागते चले। पीछे मुड़ मुड़ के देखते जा रहे, कोई आ तो नहीं रहा, कोई आ तो नहीं रहा, कोई मुझे पकड़ने तो नहीं आ रहा। पीछे मुड़ मुड़ के देखते जा रहे और आगे भागते जा रहे, यहां तक वादिये सेना तय कर लिया और पूरे सेना पार कर गए और मदियन हजरत शुएब के शहर में पहुंच गए। हजरत शुएब के शहर मदियन उसका नाम है, वहां पहुंच गए और इत्मीनान हुआ इस बात का कि अब मिस्र का कोई आदमी यहां तक पकड़ने नहीं आएगा। वहां एक कुआं था बहुत बड़ा, वहां एक कुआं था, वहां एक कुआं था बहुत बड़ा, उस पर चरवाहे अपनी बकरियों को पानी पिला रहे थे। उस शहर के दो लड़कियां जवान देखी कुआं मूसा अलैहि सलाम ने, वो दोनों एक तरफ खड़ी थी मर्दों से दूर। मूसा अलैहि सलाम ने फरमाया उनके पास पहुंचकर कि तुम दोनों दूर अलहदा क्यों खड़ी हो? उन्होंने कहा कि हमारा बाप बुढ़ा है, आंख का अंधा है, नाम शुएब है, हम ही दो लड़कियां उसकी हैं, हमारे पास कोई मर्द नहीं पानी भरने वाला, हम ही भरने वालियां हैं, हम मर्दों के साथ नहीं भरते, हमें शर्म आती है मर्दों के साथ खड़े होकर बाँह से बाँह मिलाकर रान से रान मिलाकर बदन से बदन मिलाकर पानी भरने में हमें शर्म आती, हम गैरतमंद औरतें हैं, हयादार औरतें हैं, एक नबी की बच्चियां हैं, एक नबी की, मेरा बाप नबी था है और आंखों से अंधा हो चुका। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाया तुम यही खड़ी रहो। गए अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जाकर ये औरतें जिस घड़े को 15-20 मरतबा डाल के भरती, छोटे घड़े से, मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़ा घड़ा डाला। हेलो 40 मर्द की ताकत थी, 40 मर्द की ताकत थी, उनको बड़ा घड़ा भरने में क्या देर लगती? हेलो और तुम खड़ी, तुम्हारा खड़े रहना भी यहां ठीक नहीं, चली जाओ। और आप एक दरख्त नजर आया, उसका साया नजर आया, उस साये में बैठ गया। आपको चरवाहों में कोई पूछ नहीं रहा, लड़कियों ने भी कोई बात नहीं की, वो पानी लेके चली गई। आप जो साय में गए तारीफ की, ए अल्लाह मैं मोहताज हूं हर उस चीज का जो तू मुझे अता फरमाए, मैं पूरा मोहताज हूं, मैं इस दरख्त के साये का भी मोहताज हूं। अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम में अनानियत नहीं है, रुबूबियत के दावे में से कोई दावा नहीं है, उलूहियत के दावे में कोई दावा नहीं है, आओ मेरी पूजा करो, मैं बहुत बड़ा ताकतवर नबी हूं, कभी ये बात ये दावा नहीं किया। दावत दी जिस बात की थी, अल्लाह एक है और उसी के अंदर सारी कुदरत है, उसी को मानना है खुदा और उसी को मानना है रब और उसी को मानना है माबूद, उसके अलावा कोई ना रब है ना माबूद। मूसा अलैहिस्सलाम की दावत थी लेकिन अभी दावत मिली नहीं, अब मिलने वाली है। ये साये में बैठे हुए थे कि इतने में एक लड़की उनमें से आई, उसने कहा मूसा, कहा जी,
क्या मेरा बाप बुला रहा है आपको, मेरा बाप आपको बुला रहा है। अच्छा भजियां, आपको बुला रहा है? मेरे बाप ने पूछा कि ये मेरी बेटियों इतनी जल्दी कैसे आ गई, तो मैंने तुम्हारा किस्सा सुना दिया। तो बाप ने कहा बुलाओ उनको, उन्होंने मेरे साथ एहसान किया, एहसान का बदला एहसान, बुलाओ खिलाओ पिलाओ बिठाओ। एक बेटी रहबर बनकर आगे चली, पीछे पीछे मूसा अलैहिस्सलाम, पीछे पीछे आगे चली, पीछे पीछे मूसा अलैहिस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा औरत को पीछे रहना चाहिए, मर्द को आगे, और तुम रहबरी पीछे से करो, इशारा करो इधर इधर चलना है, आगे में चलो, क्योंकि चलने में भी औरत की पिंडली से कपड़ा उठता है और अगर हवा चल रही हो तो और भी उठता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया हया और गैरत के खिलाफ है किसी औरत की पिंडली देखना, मैं आगे चलूंगा तुम पीछे। वो जरा पीछे आ गई, वो भी हया के मारे और ये आ गई दाखिल। शुएब अलैहिस्सलाम नाबीना थे, उनकी खिदमत में पहुंचे, शुएब अलैहिस्सलाम को सलाम किया, सलाम का जवाब दिया, फरमाया क्या किस्सा है? सारा किस्सा सुना। फरमाया घबराओ मत, अल्लाह ने जालिम लोगों ने तुमको निजात दे दी, अब तुम यहीं रहो और मेरे पास रहो यहां तक कि मिस्र का खलफजार खत्म हो और वहां का वारंट गिरफ्तारी नसीम मंसिया हो, वारंट गिरफ्तारी भूल भुलैया हो, नसीम मंसिया हो, आप यहीं रहिए। लेकिन आप हैं जवान और मेरी बेटियां हैं दो जवान, मैं मुनासिब नहीं समझता कि जवान बेटे को अपनी दो बेटियों के पास, कि मैं तो अंधा, मैं तो मुझे नजर नहीं आता, बगैर किसी जायज तरीके के रखूं। मेरा ख्याल ये है कि ए मूसा, मैं अपनी बेटियों में से एक बेटी का निकाह आपसे कर दूं, आपके पास मेहर देन, देन मेहर देने को कुछ नहीं तो कुछ नहीं, कोई हर्ज नहीं, हमारे घर की बकरियां 8 साल या 10 साल आप चलाइए, आपका ये चलाना ये देन मेहर हो जाए। मूसा अलैहिस्सलाम ने मुनासिब समझा कि जवान बेटियों के बीच में रहना ठीक नहीं, और जब इतने गैरतमंद थे कि पिंडली भी खुली नहीं देख सकते थे, तो भला जवान बेटियां कहीं पड़ी सो रही हों और आने जाने में नजर आ जाए। तो फरमाया ठीक है, बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा, मैं तैयार हूं। और इन दोनों मुद्दतों में से आज की या 10 की जौन थी मैं पूरी कर सकूं कर दूं। बकरियां चराना आपका काम था, बकरियां 8 साल 10 साल आपने चराना, और बीवी साहिबा हमल से ठहरी 10 साल के बाद। फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम ने ए शुएब अलैहिस्सलाम, ए मेरे खुसर, आप इजाजत दीजिए, मेरे माँ हैं, मेरे बाप हैं, मेरे भाई हैं, मेरी बहन है, मेरा खानदान है, इंतजार में होगा, मैं छुप के लुक के और भागा हूँ, और मैं उस जालिम से भागा हूँ, जालिम का जुल्म वाला कानून था, उसके जितने कवानीन थे सब जालिमाना थे, मैं उससे भागा था, लेकिन आप इजाजत दीजिए, अब मुझे ख्याल हो रहा है क्योंकि मेरे बाप का क्या हाल होगा, मैं अपनी बीवी की रुख्सती भी चाहता हूँ, और मैं जो बकरियाँ मेरी बीवी की हैं मैं उनको भी लेके जाना चाहता हूँ, अगर आप इजाजत दें तो मैं चला जाऊँ। जरूर जरूर। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बीवी ली, बकरी ली, अपने को लिया। हाँ, दरमियान में किस्सा पेश आया कि मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि बकरियां चलाने के लिए लाठी जरूर पड़ेगी, देखो ये लाठियां खड़ी हैं, इनमें से एक उठा लाओ। अब जो मूसा अलैहिस्सलाम ने एक लाठी लेके आए और शुएब अलैहिस्सलाम ने चटोल के देखा, क्या ओ मूसा, अरे तुमको तो वो लाठी मिली जो नबियों वाली है, शायद खुदा तुमको नबी बनाना चाहते हो। अरे ये बाबा आदम से चली आ रही है मेरे पास, विरासतन बाद विरासतन ये बाबा आदम से चली आ रही है। हे मूसा, तुमको तो वो लाठी मिली जो नबियों को मिला करती थी, और नबी इसी लाठी को लेकर चला करते थे। अच्छा जाओ, मुझे उम्मीद है खुदा की दास से खुदा तुमको नबी बनाएगा। अब वो लाठी, अब वो बीवी, अब वो बकरी, अब वो अपनी दास, चार चीज चली। तूर पहाड़ रास्ते में पड़ा, उसके इस दामन में मदियन, चढ़कर उतर कर दूसरी तरफ जाओ तो उधर मिस्र की वादी और मिस्र, इधर इधर
अब सहूलत हो रही है। मूसा अलैहि सलाम बीवी साहब ने कहा जाइए, सफूला नाम था उनका, हजरत सफूला उनका नाम था, उन दो बेटियों की बेटी का ब्याह मूसा अलैहि सलाम से हुआ, उनका नाम सफूला था। हजरत सफूला ने फरमाया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जाइए, आप चढ़े पहाड़ की चोटी पर, गए पहाड़ी वहां जो पहुंचे आग तो हो गई जाहिर, अंगारा गया नगर से ओझल, चमक आई नूर वाली, नूर की रोशनी चारों तरफ जगमगा रही, अब दरख्तों के पत्तियों और फलों और डालों में दिखाई दे रही, और एक बेग एक आवाज आई, ऐसी आवाज जो हर तरफ से जिधर कान करे उधर ही जावा, आवाज का खुलासा ये था इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी वअकिमिस्सलाता लिज़िक्री इन्नस्साता आतियतुन अकाद उख्फिया लितुज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा तसा वला यसुद्दन्नका अन्हा मन ला युमिनु बिहा वत्तबा हवाहु फतर्दा। मूसा अलैहि सलाम को आवाज आई, उसमें से आवाज आई, जिधर कान लगाए उधर ही आवाज, आवाज देने वाला नजर नहीं आया, ये आवाज आई तब और नूर चारों, मैं हूं अल्लाह, मेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, उस आवाज में बात आई, ए मूसा मैं तुम्हारा रब हूं, तुम्हारा माबूद हूं, और हर एक का हूं, तुमको मेरी इबादत करनी चाहिए और मेरी नमाज कायम रखनी चाहिए, और मेरी नमाज मेरी याद के वास्ते, मेरी याद करो, नमाज के जरिए मुझे याद करो। अब देखो ए मूसा कयामत आने वाली है, ए मूसा तुम्हारा तो सारी इंसानों का हिसाब किताब अमाल का वहां होगा, ईमान का वहां होगा। ए मूसा देखो दुनिया में जब तक तुम रहो किसी ऐसे के पीछे मत चलना जो तुमको गुमराह कर दे और तुमको हलाक कर दे और आखिरत से हटा दे, आखिरत से हटा दे और दुनिया में दबो दे और तुमको परेशान कर दे, खबरदार ऐसों की बात मत मान। ए मूसा अब गोया अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम को वहां बुलाकर अब दावत इल्लाह का काम दे रहे हैं और नबूवत के तमगे से सरफराज फरमा रहे हैं और ये सारी तमहीद हो रही हो। इतने में अल्लाह ताला ने दरियाद फरमाया वमा तिल्का बियमीन गया मूसा अलैया फाया अतवक्कौ अलैया वाहुशु बिहा अला गनमी वलिया फीहा मारिब उखरा। फरमाया अल्लाह ताला ने ए मूसा तुम्हारे दाएं हाथ में ये क्या है? फरमाया ए मेरे अल्लाह ए मेरे महबूब ये मेरी लाठी है, ये मेरी लाठी है, टेक लगाता हूं मैं इस पर, अब पत्ती झाड़ता हूं मैं इस पर, अब पत्ती झाड़ता हूं अपनी बकरियों को पत्ती झाड़ो, समझे क्या फरमाया मूसा अलैहि सलाम ने? जरा गौर करो जवाब में, हकीकत बतलाई कि लाठी लकड़ी है, लाठी की हकीकत क्या है? लाठी किसे बनती है? लकड़ी लोहे की नहीं थी, चांदी सोने की नहीं थी, जस्ट की नहीं थी, स्टील की नहीं थी, और किसी धात की नहीं थी, लकड़ी की थी। ये मेरी लाठी है जिसकी जात लकड़ी है, जिसकी जात, और इसकी सिफात क्या है और इसकी खसूसियात क्या है, दो तो बतला दी साफ साफ, अब बाकी कहा गया अल्लाह अगर आप कहेंगे तो मैं सब बतला दूंगा, इसका क्या नफा है मेरे पास? एक नफा तो ये है कि सबसे ज्यादा सहारा मेरा है, लकड़ी, मेरे पास कोई सवारी नहीं, पैदल चलते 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 जो मैं थक जाता हूं तो मैं इसी सहारे से खड़ा हो रहता हूं और इसी सहारे से चलता हूं, ये मेरी जात का सहारा है, मेरी हयात का सहारा है, अच्छा ये मेरी परवरिश का भी सहारा है,
और ये मेरी बीवी की हयात का भी सहारा है। वो कैसे? ए अल्लाह, मैं इस पर दरख की पत्तियां, वो पत्तियां जो मुझसे ऊंची है, मेरे हाथ से पकड़ में नहीं आती, मैं इन लाठी लाठी खाती थी, मैं इससे झाड़ता हूँ, बकरियों में पत्तियां गिरती हैं, बत्तियां चबाती हैं, दूध बनता है, दूध निकलता है, मैं पीता हूँ, मेरी बीवी पीती है, मेरी और मेरी बकरी पीती है, बकरी भी पीती है, मेरे जानवर की भी हयात इसी में, और मेरी बीवी की हयात भी इसी में, मेरी इक्तसादियात इस लकड़ी में, और मेरी मालियात इस लकड़ी में, और मेरी माशियात इस लकड़ी में, मेरी माशियात माश चाहते हो इस लकड़ी में, इक्तसाद चाहते हो इस लकड़ी, अल्लाह इसमें मेरी हर चीज है, हत्ता जो दिफाइयात भी इस लकड़ी में, अगर कोई दुश्मन हमला करे मैं इसी लकड़ी से मारता हूं, दिफा भी इसी से करता हूं, ये मेरी सिलाह भी है, और दिफा आलय दिफा भी है, अल्लाह इसमें बड़ी खूबी, इस लकड़ी इस लाठी में बड़ी खूबी, और सबसे बड़ी खूबी यह है कि मेरी जान का सहारा। अच्छा, मूसा अलैहिस्सलाम ने जो कुछ फरमाया बिल्कुल सच, वाकई इस लकड़ी से ही काम, लकड़ी से वाकई यही सब काम हो रहा था, अब मूसा अलैहिस्सलाम का उसी लकड़ी से पत्ती तोड़ना, झाड़ना, अब पत्ती बकरियों को चुमवाना, अब चुमवा कर अल्लाह की तरफ दूध बनना, और दूध निकाल कर खुद पीना, बीवी को पीना, बस यही उनकी गिजा, यही उनकी दवा, यही उनकी माश, यही उनकी माशियात, यही उनकी सब कुछ। अब अल्लाह पाक ने फरमाया, قال ألقها يا موسى, अल्लाह ताला फरमाया, ए मूसा, अच्छा इस लकड़ी को अपने हाथ से छोड़ो और जमीन पर डाल दो, अब जो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से, हुक्म की तामील में लकड़ी छोड़ी जमीन पर और डाल दी जमीन पर, फेंक दी, वो लकड़ी लकड़ी ना रही, अल्लाह ने उसको हुक्म दिया, ए लाठी मूसा की बन जा तू अजदा, बन जा, वो जहां वो अजदा बने, उधर भी मुंह, दूंगी तरफ भी मुंह, मोटे और सांप, वो सांप इतना मोटा, माशाल्लाह, जब उसने मुंह खोला था तो एक होठ फिरौन के तख्त के नीचे और एक होठ उसके सर के ऊपर, इतना मुंह चौड़ा था और तेज इतना चलता था जैसे दुबला सांप, पतला सांप तेज भागता है, इस तरह से तेज भागता है, अल्लाह ने कुदरत दिखलाई, ये न समझे वो मोटा भाग नहीं सकता, मोटा कभी दुबले से आगे निकल जाता है, अल्लाह ने दिखलाया मोटे में दुबले की सिफात, और दुबले में मोटे की सिफात, कवि में जईफ की सिफात, जईफ में कवि की सिफात, मुर्दे को जिंदा करना, जिंदा को मुर्दा करना, मुर्दे को जईफ को कवि करना, कवि को जईफ करना, जानदार को बेजान करना, बेजान को जानदार करना, वे तुम्हारे जितने सहारे थे उन सहारे के अलावा ऐसा बना देना कि तुम खुद उससे भागो, पहले तुम लकड़ी हाथ में लेकर अपने सीने से लगा के रखते थे और अपनी कमर से सहारा लगते थे, अब लगाओ ना मूसा, अब लगाओ मूसा, बोलो अब क्या है, अब तो मूसा लिखा खामोश, ए मूसा अब बतलाओ क्या है ये लकड़ी, ये लकड़ी तुम्हारी क्या हुई, याद रखो ए मूसा, जिस तरह तुम्हारी लकड़ी पर मेरा तसरुफ चल सकता है और ये चला है, इसी तरह जमीन से लेकर आसमान तक, और जर्रे से लेकर आफ्ताब तक, और बाल से लेकर बदन तक, और छोटी से लेकर बड़े तक मेरा तसरुफ हर तरह चल सकता, जिसको जो चाहो करो, जिसको ए मूसा यकीन करो, तुम्हारी लकड़ी सिर्फ लकड़ी, लकड़ी लाठी तुम्हारी लकड़ी की नहीं, वो अल्लाह ताला की बनाई हुई, अल्लाह लकड़ी को जो चाहे बनाए, लकड़ी को पहले लकड़ी होती थी भरी, लाठी थी अंदर से भरी अभारी, अब बना दिया अजहा, अंदर से खोखला, अंदर से जंजीरें, अंदर से जंजीरें और सांप की कमानियां, तो सब बना दी, पहले लकड़ी में जहर नहीं था, शकर ही शकर, नफे ही नफा, दूध ही दूध, माशी माशियात ही माशियात, पहले लकड़ी में ये फायदा था, अब जहर ही जहर, वेरी लैब, और इतनी ताकतवर, इतना ताकतवर सांप था कि 1,40,000 मसनू सांप को हड़प कर गया,
اتنا طاقتور اللہ نے بنا. موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ تو جب ڈرے تھے جبکہ خبر دی تھی خبر رسا ایجنسی نے موسیٰ علیہ السلام کو کہ موسیٰ جلدی بھاگو, تم کو پکڑنے کے لیے طے ہو چکا اور تم کو مارنے کے لیے فیصلہ ہو چکا. ایک دفعہ جب بھاگے تھے ڈرتے ہوئے, اور ایک دفعہ جو دیکھا اور دیکھو تو دیکھا تو پیچھے بھاگے. اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ ڈرو مت, کسی سے مت ڈرو, میرے ہاتھوں کے بنائے ہوئے اجزاؤں سے اور میری ہاتھوں کی بنائی ہوئی مخلوق سے مت ڈرو. اے موسیٰ مت ڈرو کسی سے, مت ڈرو اس سے, ہاتھ بڑھاؤ, قدم بڑھاؤ, ہاتھ بڑھاؤ, اس کی پیٹھ میں ہاتھ رکھو, پھر یہ لکڑی ہو جائے گی. شاہ موسیٰ علیہ السلام نے خدا کی بات مانی, ربک کر ہاتھ بڑھایا. وہ معمولی سے خوف طبیعی تھا, خوف طبیعی کا وقت تھا, نکل گیا. طبیعت میں ڈر پیدا ہو جائے یہ انسان میں ہو سکتا ہے, ایک بار کوئی چیز, لیکن وہ نکل گیا. ایمانی خوف اور ایمانی طاقت آئی اور وہ نکل گیا. موسیٰ علیہ السلام نے پکڑ لیا, پھر وہی لاٹھی کی لاٹھی, تو میں لو ایک چیز تم کو میں نے دی, لو ایک چیز دی. نبیوں اور نبیوں کو فوج دی, لشکر دیا, سونا دیا, چاندی دی, حرفت دی, صنعت دی اور طاقت دی, سمندری گھوڑے دیے, سمندری زرا بنانے کی طاقت دی, لوہے کو ہاتھ سے موم کرنے کی طاقت دی. لیا لوہے کو داؤد علیہ السلام نے اور اپنے ہاتھ, ان کے ہاتھ میں اللہ نے اتنی گرمی ایمانی دے رکھی تھی, حرارت ایمانی ان کے ہاتھ میں اتنی تھی کہ لوہے کو پکڑا اور لوہا یوں یوں ہونے لگا, اور اسی آپ انگلیوں سے اس کی زرا کی زنجیریں نکالنے لگے اور زرا بنا دی. اللہ نے یہ طاقت اور اب اے موسیٰ یہ دیا دیں گے, لیکن اے موسیٰ تم کو ایک لاٹھی دیں گے, لو یہ لاٹھی, یہ میری کرامتی لاٹھی ہے, یہ تمہاری اقتصادی لاٹھی نہیں, یہ میری قدرتی لاٹھی ہے, یہ میری تمہاری سیاسی اور دفاعی لاٹھی نہیں, یہ میری اعزازی لاٹھی ہے اور میری قدرتی لاٹھی ہے, یہ تمہارے لیے موجودہ ہے, میری وجود کی دلیل ہے اور تمہاری نبوت کی نشانی ہے. نبوت کی نشانی ہے اور میرے وجود کی دلیل ہے. اور موسیٰ لے جاؤ اس لاٹھی, اور موسیٰ لاٹھی بولے اپنے ساتھ رکھو, یہ کام دے گی تم کو ہر موقع پر, یہ کام دے گی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ یہ تور پہاڑ پر جہاں انگارہ دیکھا تھا وہاں یہ سب باتیں ہو رہی ہیں, اور بیوی صاحبہ نیچے پڑی, اور بیوی صاحبہ نیچے پڑی, بکری نیچے پڑی, آپ اور آپ کی لاٹھی ساتھ آئی, باتیں ہو رہی. اللہ پاک نے بھی بات ختم نہیں کی, اے موسیٰ ذرا اپنے گریبان میں ہاتھ ڈالو. موسیٰ علیہ السلام نے گریبان میں ہاتھ ڈالا, کہ اچھا نکالو. اب جو نکالا تو معلوم ہوا کہ یہ پوری ہتھیلی روشن ہو گئی, نہ داغ نہ دبا, نہ برس نہ کما, نہ کوئی اور چیز, کوئی دبا نہیں, صاف ستھری روشن ہتھیلی. اندھیری رات رکھو تو چمک کے کام دے. کہے موسیٰ لو یہ تم کو دوسری دلیل دیتا ہوں, دوسرا معجزہ دیتا ہوں, اس میں میں نے حقیقت نہیں بدلی, ہاتھ ہاتھ رہا صفت بدل لی, تم سے گند میں رنگ کے ہتھیلی تھی گند میں رنگ کی, اب آئے اس کو میں نے سفید رنگ کا بنا دیا. مجھے رنگ بدلنا بھی آتا ہے, مجھے رنگ بدلنا بھی آتا ہے اور کم رنگ کو سفید رنگ بنانا بھی آتا ہے, مجھے یہ معجزہ بھی آتا ہے, ہر قدرت میرے پاس. اے موسیٰ یہ تمہاری نبوت کی نشانی ہے اور میری آیت, میرے وجود کی آیت اور دلیل ہے. موسیٰ کا دل واقعی ہاتھ ڈالا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ ایمان دل میں ہوتا ہے, دل زبان پاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے گریبان میں ہاتھ ڈلوا کے وہ جو ایمان موسیٰ علیہ السلام کے دل میں تھا اس ایمان میں نور ہوتا ہے, تو عبد موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ کو اپنی چھاتی پر اور اپنے دل پر رکھا تو اس کی روشنی آ گئی, نور ایمانی قلبی کی روشنی آپ کے دست مبارک میں اللہ نے پیدا فرمایا. یہ بھی ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے براہ راست پیدا فرمایا.
اور موسیٰ سے خدا نے فرمایا اے موسیٰ اب میں تمہیں کام دیتا ہوں کام کیا دیتا ہوں اے موسیٰ بیوی کی طرف مت جاؤ بیوی کو چھوڑو خدا پر بکری کی طرف مت جاؤ بکری کو چھوڑو خدا پر بکری کو چھوڑو بکری چھوڑو خدا پر بیوی چھوڑو خدا پر یعنی مجھ پر اللہ پر اللہ کی قدرت تم نے دیکھ لی کر سکتا ہے عبادت کر سکتا ہے روشنی تمہاری بچے کی تمہارے حاملہ عورت کی ولادت میں مدد تو دے سکتا ہے نا خدا تم نے خدا کو دیکھ لیا کیسا خدا خدا کو تم نے پہچان لیا اور خدا کی آیت اور دلالت تم نے دیکھ لی خدا کی قدرت تم نے پہچان لی اے موسیٰ گھبراؤ مت ایسے خدا کے حکم کی بات مانو وہ تمہاری حفاظت بھی کرے گا اور تمہارے بیوی بچوں کی بھی اور ہر بات کی حفاظت کرے گا اور ہر بات موسیٰ نے کہا خدا آپ کہاں بھیجنا چاہتے ہیں کہ فرعون کی طرف کہ اسی فرعون کی طرف جسے وارنٹ گرفتار کی میرا نکال رکھا ہے اور میرے مارنے کا فیصلہ کر رکھا کہا اسی کی طرف جاؤ اسی کی طرف گھبراؤ مت زیادہ سالوں وہ اجبا ہے اجبے کو دیکھ چکے تم میرے کہنے سے تم نے ہاتھ ڈالا اجبا ضعیف بن کر لکڑی بن گیا فرعون پہ ہاتھ ڈالو میرے کہنے سے ضعیف ہو جائے کوئی اس میں طاقت نہیں اب جناب موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی قال رب اجعل لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخذت به اجری واشرک فی امری کہ نصدعک کثیرا ونذکرک کثیرا انک کنت بنا بصیرا دائی کو چاہیے کہ جب دعوت کے کام میں چلے تو اللہ سے دعا مانگ لے کیا مانگ لے دعوت کے کام کرنے والے کو دعا مانگ کے چلنا ضروری ہے دعا مانگے بغیر ایک قدم نہ اٹھائے دعا مانگے اے اللہ مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا میں کچھ نہیں جانتا میں کچھ نہیں کر سکتا اے مالک آپ دعوت کے کام میں مجھے بھیج رہے ہیں نبیوں سے آپ نے کام لیا تھا ہم تو امتی ہیں ہم تو گنہگار ہیں وہ تو بے گناہ تھے وہ تو معصوم تھے ہم غیر معصوم ہیں وہ تو محفوظ تھے ہم غیر محفوظ ہیں وہ شیطان ان پر حملہ نہیں کر سکتا تھا ہم پر شیطان حملہ کرتا ہے اے مالک پھر بھی آپ بھیج رہے ہیں تو آپ ہماری مدد فرمائیے حفاظت فرمائیے اب کام بنائیے اور اے اللہ ہر موقع پر ہر قدم پر ہماری حفاظت دعا مانگ چکے موسیٰ علیہ السلام کیا دعا مانگی اے میرے پالنہار کھول لے میرا سینہ اور آسان کر دے معاملہ دعوت تبلیغ کا اور کھول دے میری زبان کی گرہ وہی گرہ جو انگارہ کھانے میں جل گئی تھی نا وہ گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری دعوت کی باتیں سمجھے اور میری تبلیغ کی باتیں سمجھے اللہ زبان کھول دے میری زبان کھول دے تاکہ میں اچھی طرح سمجھا سکوں اور اے میرے پالنہار شریک کر دے میرے اس دعوت والے کام میں میرے اہل خاندان میں سے ایک میرا بھائی نام نامی ہارون اس کو شریک کر دیجئے میرے اس دعوت و تبلیغ کے کام میں کیوں تاکہ ہم دو رہیں گے کہ ایک ذکر کرے گا ایک دعوت دے گا ایک تسبیح پڑھے گا ایک دعوت دے گا تو 24 گھنٹے دعوت بھی چلے گی اور اس کے ساتھ دعا بھی ہوگی اس کے بعد اور تسبیح بھی ہوگی بس جی جب موسیٰ نے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ کیا فرمایا لقد اوتیت سؤلک یا موسیٰ اللہ تعالیٰ فرمایا اے موسیٰ تمہاری ہر دعا قبول تمہاری جاؤ سینہ کھول دیا جاؤ تبلیغ کا کام آسان کر دیا جاؤ زبان سے لکڑت تمہاری دور کر دی جاؤ بھائی ہارون کو بھی لے جاؤ خوب ہمارا ذکر کرو خوب ہمارا کام کرو دعوت کے کام کرنے والوں کو ذکر بے انتہا کرنا پڑے گا ذکر دعا تصویر ذکر دعا تصویر خوب مانگ دعوت کے کام دعوت کے ساتھ اگر یہ کام ہوگا اور اس کے ساتھ ذکر ہوگا اور تصویر ہوگی تب یہ دعوت کرنا کہنا یہ چاہتا ہوں میرے بزرگوں دوستو کہ انبیاء علیہ السلام کو خدا نے اپنے زمانے کے بیوقوف انسانوں کی طرف بھیجا جو دعویٰ کر بیٹھتے تھے اپنے رب ہونے کا اور اپنے معبود ہونے کا اور اپنے قوی ہونے کا اور اپنے بادشاہ ہونے کا
اور کسی کے بندہ نہ ہونے کا اور کسی کے غلام نہ ہونے کا اور اپنے عاجز نہ ہونے کا اور اپنے قوی مطلق ہونے کا اور اپنے قادر مطلق ہونے کا اور اپنے شافی مطلق ہونے کا اور اپنے ہر جوہر کا اور ہر کمال کے مدعی ہوتے تھے. اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے دعوت دے گا. میرے بزرگ دوستو, اب وہ دعوت کا کام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گیا. میرے دعوت کا کام نہیں ختم ہوا, نبوت کا نامزد ہونا ختم. اب نبی کوئی نہیں آئے گا, لاکھ کوئی کہے کہ فلانا میرا نبی بڑا اچھا ہے بڑا اچھا ہے, لاکھ کہے اللہ کی اس کی خوبی بیان کرے, اللہ اس کے کمالات دکھلائے, اب بالکل جنید بغدادی بتلائے, اب بالکل شبلی نعمانی بتلائے, اب بالکل عبد القادر جیلانی بتلائے, اب بالکل نظام الدین اولیاء بتلائے کہ میرا نظام الدین اولیاء اتنا بڑا شیخ تھا اب وہ نبی بن گیا. خبردار, نبوت کی بات نہ مانا. نبوت کی بات لاکھ دعوی کرے, لاکھ کھلاوے پلاوے, لاکھ آمدے نکھلاوے, ہوا پر اڑتا نظر آئے, دریا میں تیرتا نظر آئے, دریا میں لاکھوں شیروں سے بھیڑتا لڑتا نظر آئے, خبردار خبردار. ان کرامتوں کی وجہ سے کبھی نبی کسی کو نہیں کہنا, کیونکہ سرکار فرما گئے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں. سرکار کیا فرما گئے یاد رکھو, اس میں یاد, میرے بعد کوئی نبی نہیں, میرے بعد کوئی نبی نہیں. اگر ہوتے تو عمر ہوتے, اگر ہوتے تو بولانا ہوتا, اگر ہوتا تو میرا بچہ ابراہیم ہوتا, اگر ہوتا تو عمر ہوتا, لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں, کوئی نبی. سرکار اس طرح فرما گئے یا اب کوئی لاکھ بہتر سے بہتر بھی نظر آئے, بڑا آسمان پر اڑنے والا, تو خبردار نبوت کا دعویٰ نہ کیجیے, کرو گے تو تم جھوٹے ہو اللہ کے طرف. اب آپ نبوت اب نبی تو کوئی آنے کا نہیں. صدیق اکبر زمانے میں ایک پیدا ہو گیا تھا مسلمان ایک کذاب, وہ حضوری کے زمانے میں آیا تھا, اس نے مانا تھا آپ سے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں بالکل تیار ہوں آپ کی بات ماننے پر اور آپ کے آپ کو نبی ماننے پر, آپ یہ بتلائیے کہ آپ کے بعد ملک کس کو ملے گا, آدھا ملک ہمیں دیجیے تو ہم انہیں کو تیار. آپ نے فرمایا میں نہیں جانتا, ہرگز اس کا دعوت, ہرگز اس کا اقرار اور ہرگز اس سے وعدہ نہیں کرتا. ملک اللہ کا ہے جس کو چاہے دے, ملک اللہ کا ہے جس کو چاہے دے. میرے بزرگوں اور دوستو, اب اللہ تعالیٰ نے دعوت اللہ والا کام نبیوں والا اس کو بند نہیں کیا, نبوت والا نام بن گیا, نبوت والا نبی ہونا نامزد یہ بن گیا, اور خاتم النبیین آپ کا لقب ڈال دیا کہ آپ آخری نبی ہیں, اب کوئی نبی نہیں. البتہ آپ کا کام قیامت تک امت کرے گی, اب امت کو دعوت پر ڈال دیا گیا, سب سے پہلے امت کو دعوت پر لا کے کھڑا کیا. ابھی نماز نہیں آئی, ابھی روزہ نہیں آیا, ابھی زکات نہیں آئی, ابھی حج نہیں آیا, ابھی احکام نہیں آئے, ابھی شراب نہیں بند ہوئی, ابھی سور نہیں بند ہوا, ابھی جوا نہیں بند ہوا, اور ابھی قرآن نے ان سب چیزوں کو بند نہیں کیا. سب سے پہلے دعوت اللہ کا کام اس امت پر آیا, کیونکہ لوگ ابھی رہیں گے, قیامت ابھی آئے گی نہیں, اور دنیا بھی بسے گی, اور فرعون جیسے آئیں گے, نمرود جیسے آئیں گے, حامان جیسے آئیں گے, ابو جہل جیسے آئیں گے, ابو لہب جیسے آئیں گے. دنیا میں انسان ہر طرح کے ہوں گے, وہ آئیں گے اور ہوں گے, لیکن کام ابھی باقی ہے, نام اٹھا دیا ہے. اب ہم میں سے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم نبی ہیں, جو کہے گا جھوٹ اور خدا کی فضانت. اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو, کام کرنا, اس امت کو کام کرنا ہے دعوت کا. دعوت کے کام کے لیے اللہ نے اس امت کو پیدا کیا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کنتم خیر امہ اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو اے امت محمدیہ, تم کو انسانوں کی دعوت کے لیے نکالا گیا, تم کو ماں کی پیٹوں سے اور عدم کے پردے سے تم کو دعوت کے لیے نکالا گیا, انسانوں کی دعوت کے لیے. تم انسانوں کو خدا کی طرف بلاؤ گے, تم انسانوں کو بھلائی کی طرف بلاؤ گے, تم انسانوں کو برائی سے روکو گے, تم انسانوں کو سب سے بڑی بھلائی توحید ہے, اس توحید کی طرف بلاؤ گے, اور سب سے بڑی برائی صرف کم رہے اس سے تم منع کرو گے. تمہارا کام تمہارا گیا اے امت محمدیہ, خاتو حجام صحیح, خاتو قصار صحیح, چاہے تو بوٹر صحیح, چاہے تو قصائی صحیح, چاہے تو دھوبی صحیح, چاہے تو فرانا صحیح, اور چاہے تو بنگی صحیح, لیکن تیرے ذمہ یہ کام دعوت کا دیا, مگر اکیلے کوئی نہیں کر سکتا, سب مل جل کے کرو.
अकेले करना बड़ा मुश्किल है। हर आदमी दावत का काम अकेले तो आलिम ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता, लेकिन सब मिलकर करें, हाथ तोड़ बने और सब मिलकर करें तो सब मिलकर करेंगे तो ये दावत का काम हो जाए। साहब इकराम सब ने मिलकर काम किया, मर्दों ने, औरतों ने, बच्चों ने, बूढ़ों ने, गोर कमर खोदने वालों ने, सबने मिलकर जब ये काम किया तो अल्लाह ताला ने उनके जरिए इस काम को बहुत ऊंचा किया, बहुत ये काम पूरी दुनिया में पहुंचा। दावत के काम से पूरी दुनिया में ईमानी फवायद और बरकत और रहमत खुदा और नुसरत इलाही और खुदा की तवज्जो और इनामत इलाही और हक और सदाकत, हक और सदाकत और हक की शहादत, दीन का क़याम, इक़ामत दीन, हर चीज अल्लाह ताला की तरफ से वजूद में आई जब दावत का काम आम तौर से किया गया। और इसमें हर शख्स में शिरकत, हर मर्द वालिद में शिरकत। मेरे भाई याद रखो, दावत अल्लाह का काम पहला है, अगर उम्मत नहीं करेगी तो ऐसे समझो दावत के काम ने जोड़ा था, दावत का काम छोड़ा है तो उम्मत टुकड़े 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 टुकड़े। सबसे पहला नुकसान ये होगा कि उम्मत के टुकड़े के टुकड़े हो जाए। दावत जोड़ने के लिए उम्मत को और दावत छोड़ने से उम्मत टुकड़े हो जाए। और दूसरा नुकसान ये है कि दावत के छोड़ने से दीन की जौन सी सतह पर उम्मत पहुंची हुई थी, जब दावत में जुड़ी थी दीन की सतह बुलंद हो रही थी, और जब दावत छोड़ी है दीन की सतह जीके आने लगी। आज इसी भोपाल में देख लो, आज से 50 बरस पहले कितने नमाजी थे और आज कितने बेनमाजी हैं, पहले कितने हाजी थे और आज कितने बेहाजी हैं, अब पहले कितने हाफिज कुरान थे और आज कितने हाफिज कुरान हैं, अब पहले कितने आलिम थे और आज कितने आलिम हैं, अब पहले कितने अल्लाह के वली थे और आज कितने हैं। मेरे भाई आप देख लो, जब दीन की दावत छोड़ी जाएगी तो ये सारी सतह नीचे आ जाएगा, फिर तमाम बुराइयां जिंदा होंगी, तमाम खराबियां उबल पड़ेगी, तमाम फूट उबल पड़ेगी, तमाम तफरीक उबल पड़ेगी। और अगर ईमान की दावत का काम कर रही हो, गैर अपने को नबी कहे, गैर अपने को नबी माने, गैर अपनी नबूवत का दावा किए, महज अल्लाह के काम को काम समझकर और सबसे पहला काम समझकर ईमान की दावत की जो उम्मत लगती है तो अल्लाह ताला इस दावत के काम के जरिए इस उम्मत को फरोग देता है। जो चीजें, जो मस्जिदें दावत के काम से जो छूटने से निकल गई, वो अल्लाह ताला दावत के काम पर खुद ब खुद वापस करा देता है। जो अहकाम टूट गए दावत के काम पर, वो अहकाम जिंदा होते हैं, और दावत अहकाम छूट जाए तो जिंदा अहकाम भी टूटने लगते हैं। इसलिए मेरे बुजुर्गों दोस्तों, दावत अल्लाह का काम अल्लाह ताला ने यह पहला काम उम्मत को दिया है। जब इल्म दिया तो इल्म के साथ पहला काम दावत कर दिया, जब अल्लाह ताला कुरान उतारना शुरू किया तो पहला काम दावत कर दिया, और जब इस उम्मत में कोई मुसलमान हुआ तो सबसे पहले दावत का काम किया। सिद्दीक उमर ईमान लाए जनाब रसूल पाक, और उसके बाद फौरन बाजार गए, बाजार में अपने दोस्तों से मिले, 6 आदमी लेके आए हुजूर के पास, या रसूल अल्लाह आज मैंने ईमान की दावत के जो काम आपने बताया था वो किया है, उसमें ये 6 आदमी मुतवज्जे हुए हैं, आइए इनको लीजिए। सरकार ने उन 6 को सुनाया और उनको ईमान की बातें बताया। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, पहला मुसलमान सिद्दीक और उसका पहला काम तबलीग दावत। पहला मुसलमान कौन और उसका पहला काम? आज अगर हम इस दावत के काम को सीख लें, अपना ईमान यकीन ठीक कर लें, ईमान यकीन क्या ठीक करें, अपना ईमान यकीन ये ठीक कर लें कि आज चीजों का और सामानों का और कायनात का यकीन हमारे दिल में आ गया है, इसको तो निकाल दें और एक अल्लाह का यकीन अपने दिल में जमा लें। कायनात यकीन, दवा से शिफा का यकीन निकाल, रजा से हयात का यकीन निकाल, अपनी पहलवानी की ताकत से अपने कामयाबी का और अपनी फतह का यकीन निकाल, अपनी कसरत से अपनी कामयाबी का यकीन निकाल, तकदीर से यकीन निकाल और तकदीर पर यकीन ला। मेरे भाई आज हमें ऐसे ऐसे यकीन की तरफ हमारा रुख आ गया है और हमारे ऐसे ऐसे यकीन हमारे दिलों में बैठते चले जा रहे हैं कि जो यकीन को ईमान से कोई मुनासबत नहीं और ला इलाहा इल्लल्लाह से और मोहम्मद रसूलुल्लाह से कोई मुनासबत नहीं। आदरों से बदल कौन बंदा मोमिन होगा, अब कौन अब्दे कामिल होगा, अब कौन नबी बरक होगा, अब कौन सुल्तान दो जहां होगा, अब कौन
हर दो सरा का बादशाह हो, आपसे बढ़कर तो कोई है नहीं। अल्लाह ने आप ही को बनाया और आप ये फरमाते हैं कि मेरा अल्लाह, उसके हाथ में सब कुछ, मेरे हाथ में कुछ नहीं, उसके हाथ में सब कुछ। इसलिए मेरे बुजुर्ग दोस्तों, पता भी न चले कि कोई सरपंच गुजरा है। लाखों बारात गुजर गई और ढोल पीटे, नमाजी की नीयत बनी, खुदा करे कि हमारी नमाज इतनी तन वाली और इतनी मन वाली और इतनी ध्यान वाली और इतने जज्ब वाली, इतने इन्हमास वाली, इतने इस्तगराक वाली, खुदा ऐसी नमाज हमारी बना दे कि चारों तरफ शोर हो रहा हो, हमें पता न चले, ऐसी खुदा नमाज बना। और हमें इल्म का शौक दे दे, दुनिया में जो इल्म पढ़ो, पढ़ रहे हो, पढ़ते रहो, कोई नहीं मना करता, उससे हम नहीं रोकते। लेकिन वो इल्म जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, जो अल्लाह ने खुद बनाया, अल्लाह के कलम की तालीफ है, अल्लाह के नस्ल मुबारक की तालीफ है, उस कुरान को पढ़ो और उस इल्म को हासिल करो और उसमें अभी देखो कि तुम्हारे हमारे तुम्हारे बारे में खुदा ने क्या कहा, उसके मुताबिक जिंदगी का। और अल्लाह का जिक्र ऐसा बना लो, दाई अल्लाह को अल्लाह का जिक्र ऐसा बनाना पड़ेगा कि सुबह से शाम तक सुभान अल्लाह, 24 घंटे अल्लाह का जिक्र कर रहा, दुआ मांग रहा और कुरान का हाफिज से तिलावत कर रहा, ऐसा अल्लाह ताला दाई को ऐसा बना रहा। उस्मान गनी दाई थे और एक हाथ में एक कुरान, उस्मान फारूक दाई थे और सूरह फज्र में, नमाज फज्र में पहली रकत में सूरह बकरा और दूसरी रकत में सूरह आल इमरान। खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाजों में सूरह बकरा पहली रकत में और आल इमरान दूसरी रकत में, सूरज ग्रहण हुआ सूरह बकरा पहली रकत में और उसी के बाद आल इमरान और उसके बाद दो सूरते और, तकरीबन 8 पारे आपने सूरज ग्रहण छूटने से पहले पहले में पढ़ा, नमाज में पढ़ा। मेरे बुजुर्गो दोस्तों, खुदा हमें ऐसी नमाज अता फरमाए और ऐसा जिक्र अता फरमाए कि जिक्र हमारे साथ में, फिर हम इधर दाई बने, आबिद बने, मुतालिम बने, जाकिर बने और इनको दो शर्तों के साथ बने, एक नीयत की इखलास के साथ और एक इकराम के साथ। किसी मुसलमान का हक बल्कि किसी इंसान के साथ कोई बदमुआमलगी और कोई शराब लफ्ज़ के खिलाफ और कोई तहजीब अखलाक के खिलाफ और कोई मुआशरे हुस्न मुआशरे के खिलाफ और कोई सीरत के अच्छी सीरत के खिलाफ और कोई सफाई मामला के खिलाफ हमारा काम न किसी मुसलमान से हो और न उसके खिलाफ किसी गैर से हो। दाई इल्लाह बहुत बड़े अखलाक वाला होता है और दाई इल्लाह बहुत बड़े सिफात वाला होता है और दाई इल्लाह मामला उसके बिल्कुल साफ होते हैं। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में आया है, उन्होंने किसी से वादा किया था एक जगह मिलने का, इस्माइल अलैहिस्सलाम पहुंच गए, वो नहीं पहुंचा, 3 दिन तक वहीं रहे इस्माइल अलैहिस्सलाम, अब वहां से नहीं हटे। 3 दिन के बाद उसको ख्याल आया, वो आया, देखा मौजूद, कहा आप 3 दिन से मौजूद, कहा मौजूद। अल्लाह ने वादा खिलाफी को मना किया। आप अंबिया अलैहिस्सलाम को देखेंगे कि दाई इल्लाह नंबर अव्वल के और अखलाक में और मामलात की सफाई में नंबर अव्वल। आज हम तुम नहीं, अव्वलन तो दावत इल्लाह का काम सीखते नहीं और उस पर अमल नहीं करते और उस पर अपनी जिंदगी का मकसद नहीं बना रहे और उसके अलावा फिर अगर दावत का काम करना शुरू भी कर दिया तो अखलाक गायब, मामलात की सफाई गायब और जिंदगी के जवाहिर गायब और कमालात गायब। इस बिना पर मेरे भाई ये काम चल नहीं रहा। हम ये देख रहे हैं कि काम तो खूब चल रहा और बढ़ रहा लेकिन अंदर की सिफात नहीं चल रही, अंदर की सिफात नहीं बढ़ रही, खुदा की हाँ दुआएं नहीं ज्यादा कबूल नहीं हो रही और अल्लाह की तरफ से रहमतों की बारिश और बर्फ रहमत की बारिश और बरकतों में रोजियों में बरकत और बर्फ और खूब ज्यादा रोजियों में बरकत ये नहीं आ रही। अल्लाह के वादे पूरे होते नजर नहीं आ रहे क्योंकि हमारी दावत का काम अखलाक से खाली है, इकराम से खाली है, इखलास बाजों में इखलास होगा बाजों में नहीं, खाली खाली होता जा रहा। इसलिए मेरे भाइयों हमें जरूरत पड़ेगी इस बात की कि हम पहला काम दावत अल्लाह का सीखें और सीखने के बाद उसमें सिफात दावत इख्तियार करें और उसके पैदा करने की अल्लाह ताला से कोशिश करें। इसके लिए मेरे भाई 1 साल या 4 महीने हम लोग मुतालबा करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि भाई प्राइमरी में जाओ तो 3 साल, हाई स्कूल में जाओ तो 8 साल और बीए बीबी और अमिया मियां पास करो तो नवालू कितने साल, एमए करो तो कितने साल और डॉक्टर बनो तो कितने
कितना माल, कितना साल, कितना साल, कितना माल, दुनिया के तमाम कामों पर लगा रहे हो, एक तीन चिल्ले और उसके बराबर माल, और एक साल और उसके बराबर माल। भाई माल एक साल के बराबर, एक साल में जो खा पी सको, और तीन चिल्ले के बराबर, ये चार महीने और एक साल अल्लाह के नाम पर देकर इस दावत अल्लाह के काम को अफसर नौ सीखो अगर पुराने हो, और सीखना शुरू कर दो अगर नए हो, और अल्लाह के रास्ते में निकलकर इस काम को सीखो, और किसी से न लड़ो, न भिड़ो, न मुखालफत करो, न इख्तिलाफी बात करो, न झगड़े करो, न लड़ाई लड़ो, न कोई बात करो, अपने को बचाते हुए और अपने को सही तालीम अल्लाह का जिक्र करते हुए, अल्लाह से दुआ मांगते हुए, खूब हिफाजत मांगते हुए, खूब तरबियत मांगते हुए, खूब सिफात मांगते हुए, मामले की सफाई के साथ, अखलाक की बुलंदी के साथ, खूब अल्लाह चार महीने और एक साल में दावत के उसूल की दावत की मशक कर ले, तो इंशाअल्लाह खुदा की ज़ात से उम्मीद है कि हम मुसलमानों में दीन बढ़ता चला जाएगा, हम मुसलमानों हमारा ईमान बढ़ता चला जाएगा, हमें शैतान धोखा नहीं दे सकेगा कि हम ईमान से हट जाएं, और अगर देव धोखा देगा भी तो खुदा ही बात करवाए। इसलिए मेरे बुजुर्गों दोस्तों, आप हजरात, अल्लाह ने आपको इस दुनिया में भेजा है कमाने खाने के लिए नंबर दो पर, दुकान जमीन के लिए नंबर दो पर, बीवी बच्चों के लिए नंबर दो पर। हमारा आपका अगर इख्तलाफ है थोड़ा सा है कि हम ये कहते हैं दावत अल्लाह का काम नंबर एक पर, दीन की हयात नंबर एक पर, हिजरत और नुसरत नंबर एक पर, दावत और दुआ नंबर एक पर, इसको तो नंबर एक पर लाओ, और बीवी बच्चे नंबर दो पर, दुकान जमीन नंबर दो पर, खाना कमाना नंबर दो पर, इनको नंबर दो पर लाओ। सहाबा किराम क्या नंबर एक वही था जो मैं कह रहा हूं, और ये नंबर दो था। आज हमारे तुम्हारे यहां नंबर एक है, पहले खाओ, कमाओ, दुकान खोलो, जमीन जेतो, बीवी के पास जाओ, बच्चों को पालो, मकान बनाओ, सब कुछ कर लो, जाड़े का सामान तैयार कर लो, सब कुछ हो जाए फिर वक्त कुछ बचे, फिर पैसा कुछ बचे तो थोड़ा सा खुदा का काम भी कर लो। इस उलटने ने तराजू का पल्ला उलट दिया, जो भारी होना चाहिए वो हल्का हो गया, और जो हल्का होना चाहिए वो भारी। तुम्हें बताओ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी दफा निकले मदीने मनोरा से, आता है 30 मरतबा निकले हाशिए बुखारी में, और ना 16 दफा निकले, ये खुद बुखारी में। अच्छा साहब 16 दफा में बीवी बच्चे छोड़े कि नहीं, मस्जिद की इमामत छोड़ी कि नहीं, मस्जिद की इमामत छोड़ी कि नहीं, बीवी बच्चे मदीने में छोड़े कि नहीं, बेटी बीमार छोड़ी कि नहीं, बेटी मर गई छोड़ा कि नहीं। आप छोड़ छोड़ो खुदा के रास्ते में ईमान दावत का काम करो। आपके साथ जो साहबा जाते थे पहले बीवी लेके नहीं जाते थे, बेहद बीवियों में जाते दुकानें छोड़ के उस्मान गनी 16 दफा निकले सिवाय एक दफा, सिद्दीक अकबर हर दफा निकले अपनी तजारत छोड़। तुम्हें बतलाओ साहबा किराम अगर इस तरह न करते तो ये दीन की अहमियत और अकदमियत और फर्जियत और हयात हरगिज़ वजूद में ना आती अगर उसको पीछे डाल देते, अगर उसको नंबर दो पर डाल देते साहबा, ये दीन जिंदा ना होता। दीन को कहते हैं रहने तो बात की चीज है, या सब कुछ जिंदा हो जाए फिर दीन, हम कहते हैं दीन जिंदा हो जाए फिर सब कुछ। आप मदीने मनोवरा का मालूम नहीं नक्शा, नक्शा नहीं मालूम, मदीने का मकान झोपड़ा एक साहबी ने बनाया कुब्बा, सरकार दो आलम के आसलम गुजरे उसके पास से, जो गुजरे उसके पास से आपने फरमाया अरे मदीने में कुब्बा किसने बनाया, किसी ने कहा फुलाने आपके साहबी ने, आप खामोश हो गए कुछ बोले नहीं। वो साहबी जब आए मजलिस दरबारे रिसालत की मजलिस में आए, उन्होंने सलाम किया आपने मुंह फेर लिया, इधर आके सलाम किया आपने इधर मुंह फेर, इधर सलाम किया इधर फेर, इधर सलाम, अब कुछ बोले नहीं। किसी साहबी से पूछा कि आका कुछ नाराज मालूम होते हैं आज सलाम का जवाब नहीं दे रहे, एक ने कहा हाँ हाँ तुमने जो कुब्बा बनाया है ना आपका गुजर हुआ था आपने दरियाफ्त किया था
یہ قبہ کس کا ہے؟ ہم لوگوں نے تمہارا نام بتایا تھا کہ ان کا ہے، شاید وہ بات نہ ہو. انہیں او ہو یہی بات ہے، ہم نے قبہ آپ کے مشورے کے بغیر بنا لیا، آپ سے اجازت بھی نہیں لی، مشورہ بھی نہیں لیا، اور قبہ بنا لیا. گئے اجا کے قبے کو دے لات دے لات دے لات مار مار کے برابر کر. آ کے سرکار سے نہیں کہا یا رسول اللہ میں نے قبہ گرا دیا، اب تو بولیے سلام کا جواب دی. چپ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا. دوبارہ آپ نے فرمایا یہاں ایک قبہ بھی تو بنا تھا نا، وہ کیا ہوا؟ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ جب آپ نے اس کے سلام کا جواب نہیں دیا اور منہ پھیر لیا، اس نے ہم سے پوچھا، ہم نے بتا دیا یہ واقعہ، اس نے آگے گرا دیا. آپ نے فرمایا بہت ٹھیک کیا. یاد رکھو مٹی میں جو پیسہ خرچ ہوتا ہے وہ وبال ہے وبال، لیکن جتنا ضرورت کے لائق ہے اتنا خرچ ہو جائے تو کوئی عرض نہیں، باقی وبال. پھر آپ سلام جاری کر دیا. تین صحابی تبوک میں نہیں جا سکے، دعوت اللہ کے کام میں نہیں نکل سکے، 40-50 ہزار صحابہ نکل گئے، تین رہ گئے. آپ واپس آئے، یہ آئے سامنے، کیا بات ہے تم کیوں نہیں نکلے؟ آپ نے پوچھا علی سے کیا بات ہے کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، سواری تیار، ہم تیار، سامان تیار، بیوی راضی، مکان تھی، پیسہ پاس موجود، غلہ موجود، کوئی عذر نہیں تھا. یا رسول اللہ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ آپ گئے ہیں صبح کو، میں ہم شام کو چلیں گے آپ کو پکڑ لیں گے. پھر رات گزر گئی، ہم نے سوچا کہ کل صبح چلیں گے آپ کو پکڑ لیں گے. اسی لیت و لال میں ہمارے 50 دن گزر گئے. اب پکڑا تب پکڑا، اب تو آ رہے ہیں، اب جانے سے کیا، ارے اب تو مدینے ہی پہنچ گئے، اب نکلنے سے کیا بات. یوں کہتے رہے ہم نہیں جا. آپ نے فرمایا اے لوگوں، ان تین نے بات سچی کہی ہے، انہوں کوئی جھوٹا عذر پیش نہیں کیا ہے، اللہ کے راستے میں نکلنے اور دعوت اللہ کے کام میں جانے سے کوئی جھوٹا عذر پیش نہیں کیا ہے. ان کا معاملہ خدا کی طرف بھیجتا ہوں، خدا ہی فیصلہ فرمائے گا. یہ سچے لوگ ہیں، سچے کا فیصلہ خدا کرے. خدا کی طرف حکم آیا کہ بائی کاٹ کرو 40 دن کا. حقہ بند پانی، ارے حقہ پانی نہیں تھا اس زمانے میں، سلام بند، کلام بند، سلام بند، سلام سلام بند، سلام بند، ملازمت بند، ملاقات بند، سب چیز بند ہو گئی. 10 دن پہلے، آخری 50 دن میں 10 دن پہلے آرڈر آیا کہ بیویوں کو پہنچا دو. حقہ بن مالک نے پوچھا یا رسول اللہ طلاق دے دیں یا ان کے گھر پہنچا دیں؟ نہیں، فرمایا نہیں، طلاق مت دو، گھر پہنچا دو. 50 دن کے بعد قرآن پاک میں ان کا توبہ نامہ آیا کہ اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی. کسی گناہ پر 50 دن پائی گاٹ نہیں ہوئے، کسی گناہ پر، کسی غلطی پر، کسی غلط بات پر، کسی سے بھی کوئی 50 دن نہیں روٹھا. نہ اللہ روٹھا، نہ نبی پاک علیہ السلام روٹھے، نہ صحابہ روٹھے، مقاطع نہیں ہوا. لیکن اللہ کے راستے میں نہ نکلنے پر 50 دن کا مقاطع ہوا. تم ہی بتلاؤ، اللہ اور رسول کی نظر میں اللہ کے راستے میں نکلنا اور ایمان کی دعوت کے لیے اللہ کے راستے میں پھرنا کتنا اہم کام ہے اور کتنا ضروری ہے. اس لیے میرے بزرگوں، دوستو، آج ہم اور تم بہت جنوں سے سن رہے ہیں، لیکن میرے بھائی کوئی مانتا ہے کوئی نہیں مانتا، کوئی تھوڑا مانتا ہے کوئی بہت مانتا ہے، کوئی تھوڑا بھی جو مانتا ہے وہ جات نکلتا ہے خدا کے راستے میں، بیچی میں واپس آ جاتا ہے. بھائی جی لگا کے جم کر ہم کام کرنے کا ہمیں دستور نہیں پڑ رہا، اور جم کر ہمارے دل مضبوط نہیں ہو رہے ہیں کہ ہم اس مبارک کام کو، حیات صحابہ کو، حیات دین کو، حیات دین کو، تقویت ایمان کو، تقویت ایمان کو، تحریک ایمان کو، اور ان نمبروں کی اپنے اندر، ان کو اپنے اندر بٹھانے کو ہم اس کو کام بنا کر اللہ کے راستے میں ان کی دعوت دیتے ہوئے دنیا کے گوشے گوشے پھیلے. میرے بھائی آج پوری دنیا کا مسلمان تمام دنیا میں پھیلا پڑا، ہر جگہ جاؤ گے بہت دن لگیں گے. اگر خدا ایک بار کی ہم لوگوں کو اس بات کے لیے تیار کر دے کہ ہم اپنی جان سے، مال سے، جان سے، مال سے، سال سے، بال سے، حال سے، قال سے، اپنی تمام چیزوں سے اللہ کے راستے میں پھریں، اور پھر کر اپنی ہر ایک چیز اللہ کے نام پر قربان کریں. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کی جھاڑو دے کر لائے،
अल्लाह इसकी हिम्मत न दे तो हर उम्र फारूक आधा घर छोड़ आए आधा ले आए, अगर इसकी हिम्मत न पड़े तो दो तिहाई घर छोड़ो और एक तिहाई अल्लाह के रास्ते में लेकर अपना माल निकल जाओ। इंशाअल्लाह जान माल लेके निकलोगे और ईमान की दावत का काम पहले सीखोगे, उसके बाद फिर इबादत वगैरह करो, इंशाअल्लाह दीन इस्लाम तरतीब से आता चला जाएगा और दीन इस्लाम हम में जिंदा होता चला जाएगा। कितना जिंदा होगा? इसके लिए मेरे बुजुर्गों दोस्तों आपसे दरख्वास्त ये कि एक साल और चार महीने का दिल में इरादा करके हिम्मत करके खड़े होकर अपना नाम पेश करो कि हम तैयार हैं, जब नबियों वाला काम है और आपके बाद नबूवत बंद लेकिन सारे नबूवत जिंदा और तमाम सहाबा ने किया, तमाम ताबीन ने किया, तबे ताबीन ने किया, हजारों औलिया ने किया, लाखों करोड़ों औलिया ने सब ने ये काम किया है, हम भी इस काम को सीखेंगे करेंगे और पूरी दुनिया में दीन को जिंदा करने के लिए अपनी जान माल वक्त लगाए हिम्मत करके देखें सबसे पहले कौन खड़ा होता है अपना नाम देने के लिए। अब एक साल से शुरू करें भाई जी। क्या नाम है आपका? सिकंदर अली साहब, माशाल्लाह पूरी जिंदगी अल्लाह कबूल फरमाए। और बोलो भाई जल्दी जल्दी बोलो फरमाए बोलो जल्दी बोलो जल्दी जल्दी बताए भाई आगे बोलो आगे आ जाओ बता दो जी क्या फरमा रहे हैं? साजिद हुसैन साहब चार महीने कहाँ गए हैं? साजिद हुसैन साहब बिहार चार महीने। हाँ भाई साल के लिए चार महीने के लिए हिम्मत के साथ आसनसोल बिहार क्या इरादा है? बंगाल क्या इरादा है? चार महीने एक साल वाले भी बोलो एक साल चार महीने वाले बोलते चले जाओ अल्लाह तुम्हें हमें कबूल फरमाए। बाकी सब हजरात साहब बैठे रहे दुआ मांगते रहे। हाँ भाई जल्दी जल्दी खड़ा होगा तुम लोग बोलो तुम लोग जल्दी बोलो जल्दी नाम लिखवा आपके साथ। और बोलो जी भाई चारों तरफ से आवाज आती रहे। इन्हीं मालूमात के इजाफे के लिए बेहतरीन क्वालिटी की शानदार ऑडियो कैसेट इस्लामिक ऑडियो कैसेट सभी तरह के नात तकरीर किरात और इस्तेमाल के हुए बयानों के शानदार ऑडियो कैसेट इस्लामिक ऑडियो कैसेट इस्लामिक ऑडियो कैसेट खरीदने के लिए इस्लामिक ऑडियो कैसेट सेंटर 231 बस्ती निजामुद्दीन नई दिल्ली 13।